सालिहा प्लीज स्टार्ट करिए। सलामकुम नाइक बाजी। सलामकुम। सलाम सब लोगों को, बहुत बहुत सलाम मेरा। सालिकुम गुड मैम, आफ्टरनून। सालिकुम मैम, सालिकुम सलाम बाजी। गुड मैम। आफ्टरनून मैम। गुड और आफ्टरनून सर भी जुड़ चुके हैं। नाइक मैम नाइस। हम स्टार्ट करें? जी सोलह स्टार्ट करिए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इब्तिदाई सुकुन उस पाक हस्ती के नाम से जिसने जमीन व आसमान को 6 दिन में पैदा किया और हम पर नीली छत को बगैर किसी सुतून के खड़ा कर दिया। अल्फा मीन मोहतरम, तो आइए सुबह के नूर को बढ़ाया जाए और इस जलसे का आगाज जामिया की तहजीब के मुताबिक तिलावत कलाम पाक से किया जाए। मेरे दिल की उजड़ी दुनिया तेरे सामने पड़ी है। मेरे दिल की उजड़ी दुनिया तेरे सामने पड़ी है। मेरे मौला मैं तबाह हूँ, मेरी आखिरत बना दे। जुबान जिसको तूने बख्शी है हिम्मत, उसी से तेरी सना कर रही हूँ। तेरी बारगाह में दुआ कर रही हूँ, तेरे नाम से इब्तिदा कर रही हूँ। सो वी वुड लाइक टू कॉल ताज मोहम्मद, student of B.Ed. first year, to come on the stage and recite the verses of the Quran. अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है? जी ताज आ रही है, आवाज आ रही है, ताज आ रही है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ترجمہ، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس کے جوڑ کا کوئی. شکریہ. تھینک یو تاج. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. خواتین و حضرات، معزز اساتذہ اکرام اور میرے پیارے دوست، السلام علیکم، نمستے اینڈ اے ویری وارم گڈ آفٹرنون ٹو آل آف یو. آج کے اس پروگرام میں میں ترو کپور اور ہماری ساتھی عرفہ سلیم جی جامعہ بی ایڈ جنرل فرسٹ ایئر کی طالبہ، آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. آج دن کچھ خاص ہے، پدھارے، آج کے سیمینار میں خاص مہمان ہیں، تالیوں سے سواگت کرو ان کا، کیونکہ ہماری محفل کی یہ شان ہے. ناؤ از دا ٹائم ٹو انوائٹ
the person for whose lecture we all have been eagerly waiting for the past 7 days. Professor Zubair Minai sir. Zubair sir is one of the well-known professors of Jamia Millia Islamia. He steered the Department of Social Work to the glory as the head of the department. He is the current director of the Center for Early Childhood Development and Research. Sir has been the president of Indian Association of Social Work Education since 2013. He was also a member of the State Planning Group for NEP 2020 Implementation Plan. Sir has been a panelist in international and national seminars. For students like us who will be associated with teaching and students, we feel honored to be attending a lecture by you, sir. और मैं अपने सारे ही दोस्तों और साथियों से जो इस सेमिनार में हमारे साथ जुड़े हुए हैं ये गुजारिश करना चाहूंगी अगर सर के लेक्चर के बीच में आपको कोई भी क्वेश्चन है तो फिर आप चैट बॉक्स में लिख दीजिए अपने नेम और सेक्शन और कोर्स के साथ. इस सेशन के एंड में जैसे ही सर का लेक्चर खत्म हो जाएगा मैं उस क्वेश्चन को सर के सामने रेज कर दूंगी. आपको अपना माइक अनम्यूट करने की जरूरत नहीं है. इसी के साथ मैं प्रोफेसर जुबैर मिनाई सर से गुजारिश करती हूँ वो आए और अपने लेक्चर से हम सब को इजाफा करें. थैंक यू वेरी मच. पहले तो मैं अपना नेटवर्क चेक कर लूं क्या मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है क्योंकि मैं अनफॉर्चुनेटली दिल्ली में नहीं हूं तो मुझे लगता है कि शायद नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है. सो इफ इट इज ओके देन आई कैन प्रोसीड. यस सर. यस ओके ओके सर. सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया. थैंक यू वेरी मच फॉर giving me this opportunity to interact with these young teacher educators. I've been doing it probably for the last couple of years and it's always a pleasure to interact with all of you. Now before I begin my interaction and my discussion with you, it's not a lecture, it's not a talk, but a general discussion. I just need clarification. What is the language that you would prefer me to speak? I am comfortable in Hindustani and I am comfortable in English as well. And if you want a mix, I can also do a mix for both. Sir, हमारे इधर हिंदी, English, उर्दू तीनों languages के students हैं तो हिंदुस्तानी मेरे according better रहेगी. सब समझ पाएंगे अच्छे से. बिल्कुल, बिल्कुल, कोई issue नहीं. तो बीच-बीच में कुछ ही network की वजह से हो सकता है कि मैं अपना video off कर दूँ तो please don't mind. I will still be around. So let me start. जैसे मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया आईएसई का फैकल्टी का कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया. आई नो वन ऑफ द पीपल हियर इंडिविजुअली तो सबका नाम लेना इस वक्त फिर बच्चों के वक्त के अंदर से वो होगा तो आप लोगों का सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया. तो इस सेशन की हमें ज़रूरत क्या पड़ी तब इस टॉपिक की जो बात करी जा रही है कि रोल ऑफ सर्विस सोशल सर्विसेज इन कंटेम्पररी टाइम्स. सो व्हाई डू यू नीड मतलब व्हाई डू स्टूडेंट ये बीएड एक्चुअली नीड दिस काइंड ऑफ पोजीशन तो उसके लिए ये जरूरी है हिंदी में हम लोग ये बात बिठा लें कि जो कुछ भी समाज में होता है जो कुछ भी हमारे आसपास होता है वो उसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रिफ्लेक्शन कभी ना कभी किसी ना किसी फॉर्म में क्लासरूम में आएगा और जब वो क्लासरूम में आएगा तो वो आपके लिए एक चैलेंज है. लिहाजा द रोल ऑफ अ टीचर इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड ओनली टू टीचिंग इन अ क्लासरूम बट आल्सो टू बी अवेयर ऑफ व्हाट इज हैपनिंग अराउंड इन द सोसाइटी. And there, and society expects a lot from the teacher, much more than what you think is your role. So, इसलिए इन दोनों चीजों को साथ में अगर आप देखें तो आपका role बहुत ज़्यादा क्या नाम है wide है और लोगों की expectations भी आपसे बहुत ज़्यादा हैं. लिहाजा ये जो topic है इसको समझने के लिए थोड़ी सी कोशिश भी करें और उसको समझना भी ज़रूरी है. तो
When we say the role of social services in the present scenario, तो present scenario किसको कहते हैं हम? जब इन्होंने present scenario लिखा है, तो that basically means कि आज का जो समाज है, the kind of social arrangements that we have, the kind of social, political, economic arrangements, cultural arrangements that we have, which are forming the base of our society. वो हमारी social reality है, वो हमारे इतराफ में जो चीजें हो रही हैं, वो हमारी social reality है और वही हमारा present scenario है. और क्योंकि मैं सोशल वर्क से हूं और शायद इसीलिए मुझे बुलाया गया कि शायद मैं सोशल प्रॉब्लम्स और सोशल इश्यूज को हाईलाइट करूंगा, तो एक स्कूल ऑफ थॉट सोशल प्रॉब्लम्स का ये भी है कि जो भी सोशल इश्यूज हैं या सोशल प्रॉब्लम्स हैं, वो इस सोशल अरेंजमेंट से ही निकल के आते हैं. किस तरह से हमारे समाज का ढांचा बना हुआ है, किस तरह से सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, कल्चरल इवेंट्स हैं, वो जो बेस बनता है हमारे सोसाइटी के, एंड हाउ दे देन लीड टू आइदर सोशल प्रॉब्लम्स और सोशल इश्यूज, और दे मे नॉट लीड टू, इफ दे आर डन वेल, दे मे नॉट लीड टू एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स. दैट इज द फर्स्ट थिंग दैट आई वांटेड टू हाईलाइट फॉर ऑल ऑफ यू. दूसरी चीज जो मैं यहाँ पे आपके साथ अटेम्प्ट करना चाहता हूँ, वो ये है कि हम लोग कंज्यूमर्स हैं इंफॉर्मेशन के, कंज्यूमर्स हैं मीडिया के, कंज्यूमर्स हैं सोशल मीडिया के, और at the present time there is so much of a bombardment of information that you have no time to think. We are almost always in a reactive mode. Usne ye kaha to main ye likh dun, usne ye kaha to main ye keh dun, usne ye kaha to usko troll kar dein, usne ye kaha to wo galat hai. Hum apne aap kuch sochne samajhne ke liye waqt hi nahi nikal pa rahe hain, aur ye is system ki खूबसूरती है, इस कैपिटलिस्ट सिस्टम की खूबसूरती है कि वो आपको सोचने से दूर रखता है, आपको सोचने समझने से बिल्कुल अलग कर दिया हर चीज का, पॉइंट बाय पॉइंट, बुलेट पॉइंट्स में हर चीज के एक्सप्लेनेशंस मौजूद हैं, यू बाय एनी वन ऑफ देम जो आपको अच्छा लगे. सो हमको जब सोशल प्रॉब्लम्स की हम बात करते हैं, तो देन वी हैव टू सी हाउ आर वी लुकिंग एट दीज इश्यूज. फॉर एग्जाम्पल, बहुत मोटे तौर पे अभी भी आपने बहुत दिनों से डिस्कोर्स में सुना होगा, जो भी डेवलपमेंट का या उसका डिस्कोर्स होता है, तो ये होता है ओवर पॉपुलेशन है हिंदुस्तान में. नाउ देयर इज वन स्कूल ऑफ थॉट व्हिच सेज ओवर पॉपुलेशन इज नेवर अ प्रॉब्लम, इट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज व्हिच इज द प्रॉब्लम. और एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है नहीं, ओवर पॉपुलेशन प्रॉब्लम, लोग ज्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं, इसकी वजह से दिक्कतें आ रही हैं. तो क्या जिन समाजों में कम बच्चे पैदा हो रहे हैं उनमें प्रॉब्लम्स नहीं है, या उन्हीं समाजों में प्रॉब्लम्स आ रही हैं जहां पे ज्यादा बच्चे हैं? ये सोचने की जरूरत है. इसलिए मैं आपके सामने दो वेज है, तो बहुत सारे तरीके, लेकिन बहुत दो दो मोटे तौर पे दो एक्सट्रीम वेज हैं टू लुक एट सोशल प्रॉब्लम्स. एक तो जो हमारे यहाँ ज्यादातर राइज है वो है इंडिविजुअल पैथोलॉजी का या डिविएशन का, कि अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसका जिम्मेदार वो इंडिविजुअल है, और बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रही है तो वो बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है, लेकिन है इंडिविजुअल ही जिम्मेदार, क्योंकि पैथोलाइजिंग कहेंगे या डिवियंस का जो भी एक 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 थ्योरी है कि भाई समाज का एक स्ट्रक्चर है, आपको उसको फॉलो करना चाहिए, आप उसको अगर नहीं फॉलो कर रहे इसका मतलब आपके अंदर कोई कमी है. ठीक है, तो दैट इज वन वे ऑफ लुकिंग एट सोशल प्रॉब्लम. सो कोई किसी भी आप सोशल प्रॉब्लम को उठाइए, एल्कोहलिज्म को लीजिए, डोमेस्टिक वायलेंस को उठाइए, तो ये शी इज नॉट एबल टू हैंडल हर हस्बैंड, ये बोलती ज्यादा है, इसको सुनना भी आना चाहिए, इसको ये भी करना चाहिए, तो इंडिविजुअल के अंदर प्रॉब्लम को लोकेट कर देते हैं. और उसके बाद क्या होता है, फिर हमारी सारी कोशिशें उस इंडिविजुअल को ठीक करने में लगती हैं, ताकि वो हमारे सामाजिक ढांचे में फिट हो जाए. So, एक तरीका ये है देखने का प्रॉब्लम्स को, कि आप इंडिविजुअल पैथोलॉजी के पर्सपेक्टिव से, इंडिविजुअल डिविएशन के पर्सपेक्टिव से प्रॉब्लम को इंडिविजुअल के अंदर, इंसान के अंदर लोकेट करें, कि तुम्हारे में अंदर ही कमी है, 80 लोगों में नहीं हो रहा ये प्रॉब्लम, ये 5 लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, इसका मतलब इन्हीं कोई दिक्कत है, इनकी पर्सनैलिटी में कोई प्रॉब्लम है, दे आर नॉट एबल टू कोप अप.
they are not able to manage themselves. And therefore, whatever you think in terms of solutions will be individual based. Isko theek karna hai. इसको करेक्शन होम में डाल दो, इसको काउंसलिंग दे दो, इसको साइकोथेरेपी दे दो, इसको समाज से अलग कर दो, इसको जेल में डाल दो, इसको करेक्शन होम में डाल दो, इससे बच्चे अलग कर दो, ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग्स दैट हैपन इन सोसाइटी. दूसरा तरीका वो है जो एक स्ट्रक्चरल एनालिसिस का है, जिसके अंदर ज्यादातर हम जो है वो ये देखते हैं कि जो सामाजिक ढांचा है, जिस तरह जिस बुनियाद पे हमारा समाज बना है, क्या इकोनॉमिक सिस्टम है, क्या पॉलिटिकल सिस्टम है, क्या कल्चरल नॉर्म्स हैं, और सोशल प्रॉब्लम्स जो हैं वो वहां से ओरिजिनेट करते हैं जब रिसोर्सेज का और पॉलिटिकल पावर का डिस्ट्रीब्यूशन ठीक नहीं होता है. यदि रिसोर्सेज का और पॉलिटिकल पावर का डिस्ट्रीब्यूशन ठीक होता तो ये सोशल प्रॉब्लम्स जो हैं वो नहीं होंगी. फॉर एग्जाम्पल बेगरी. अब बेगरी को आप उसको भिक्षावृत्ति कहते हैं या भीख मांगना कहते हैं, उसको आप किस तरह से देखेंगे? हम लोगों में से 85-95% लोग जो है मुस्तकिल बेगर्स को डांटते हैं कि तुम हट्टे खट्टे नौजवान आदमी या औरत, तुम काम नहीं कर सकते, तुम भीख मांग रहे हो, तुमको शर्म आनी चाहिए, आओ मैं तुम्हें काम देता हूं, काम करो. नाउ ये सारा इंडिविजुअल के ऊपर फोकस आपने कर दिया कि तुम्हारी कमी है, तुम क्यों नहीं काम करते. अब हमको ये नहीं मालूम है कि उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी सोशल सिचुएशन क्या है, उसकी फैमिली सिचुएशन क्या है, किन हालात में वो है, कितने उसके बच्चे हैं, किस तरह से उसका हस्बैंड अपनी जिंदगी बिता रहा है, या वो एक्सप्लॉइट करता है या मारता है या शराब पीता है, ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग्स वी डोंट डू इट. इसी को बेगरी को दूसरी तरह से देखेंगे तो क्योंकि समाज के अंदर रिसोर्सेज का डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल है, लिहाजा कुछ लोगों तक खाना तक नहीं पहुंच रहा है और उनको कोई ऐसे वसाइल नहीं दिए समाज ने कि वो अपना खाना और अपने फैमिली के लिए इतनी डिसेंट अर्निंग कर लें कि वो चुपचाप खामोशी से रह सके, लिहाजा उनको ये बेग करना पड़ता है. तो अभी तक के हिंदुस्तान के अंदर बाय एंड लार्ज बेगरी क्राइम है. और आपकी सिर्फ इत्तला के लिए, जैसे एज एन असाइड के दिल्ली हाई कोर्ट ने एक बहुत इंटरेस्टिंग फैसला दिया था, जस्टिस बदरुद्दीन अहमद ने, उन्होंने कहा कि यू कांट क्रिमिनलाइज पावर्टी, बेगरी इज पावर्टी. और आप ना तो आपके यहाँ राइट टू फूड है, जब आपके पास राइट टू फूड नहीं है तो आप जो आदमी भूखा मर रहा है वो उसको मांगने से भी आप रोक रहे हैं और उसको क्रिमिनलाइज कर रहे हैं. तुमने मांगा कैसे? कमेटी के लोग आते हैं, ट्रक में डालते हैं और जो है वो किंग्सवे कैंप में बेगर्स होम में ले जाके उन्हें बंद कर दिया जाता है. नाउ ये चीज मैं चाहता हूं कि आप दोनों पर्सपेक्टिव्स को देखें. मैं ये नहीं कह रहा कि ये पर्सपेक्टिव अच्छा है या वो पर्सपेक्टिव अच्छा है. जो लोग मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि मेरा पर्सपेक्टिव क्या होगा. लेकिन एज अ स्टूडेंट ऑफ एजुकेशन एंड समवन हु इज गोइंग टू बी अ सोशली रिस्पॉन्सिबल पर्सन, आपको ये जरूर अपना एक्सरसाइज करना चाहिए माइंड और थिंकिंग कि हमको जो भी समाज के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही हैं, और ये प्रॉब्लम्स आपकी क्लासरूम के अंदर भी आती हैं सेम वे, डिस्क्रिमिनेशन की शक्ल में, मिड डे मील में हाई कास्ट के बच्चे जो है वो लो कास्ट की टीचर के बनाए हुआ मिड डे मील नहीं खाते, हम उसको लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन मान के उसको अलग कर देते हैं, बच्चों को समझा देते हैं. इट्स अ स्ट्रक्चरल इशू, इट इज अराइजिंग आउट ऑफ इनइक्वालिटी इन सोसाइटी. इसका कोई सोल्यूशन नहीं है समझाना इसका, जब तक के कास्ट के सिस्टम को पूरे को डिसमेंटल नहीं करेंगे तब तक के नहीं होगा. सो वी हैव टू लुक एट दिस फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव. सो जब हम पैथोलॉजी की बात करते हैं, इंडिविजुअल पैथोलॉजी की बात करते हैं, तो हम ये समझते हैं कि इंडिविजुअल के जो उसके बायोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल या सोशल ट्रेट्स हैं उसके उसका बिहेवियर डिटरमिन होता है, और जो भी हम समाज ने नॉर्म्स बनाए हैं उसको जो भी वॉयलेट करेगा वो डिवियंस कहलाएगा. और हमारा मकसद, सोशल वर्क प्रोफेशन को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ, आज तक के बहुत सारे मुल्कों में और हिंदुस्तान में बहुत सारे स्कूल्स में ये माना जाता है कि
हमारा हमारी जिम्मेदारी ये है कि इंडिविजुअल की सोशल फंक्शनिंग इम्प्रूव की जाए, जिसका मतलब ये है कि जो समाज का ढांचा है उसके अंदर उसको फिट किया जाए। लिहाजा दो लफ्ज बहुत इस्तेमाल किए जाते हैं, एक एडजस्ट कर लीजिए, दूसरा एडॉप्ट करिए, अपने आप को एडाप्ट कर लीजिए सिचुएशन के हिसाब से। यही समझाया जाता है लोगों को, जो कि मेरे हिसाब से, मेरे नजरिए से थोड़ा सा नाइंसाफी है उन लोगों के साथ जिनको समाज की वजह से ही दिक्कतें आ रही हैं, सामाजिक अरेंजमेंट्स की वजह से ही दिक्कतें आ रही हैं, और उन्हीं से कहा जा रहा है कि अब आप इसी में एडजस्ट कीजिए, भाई देखिए समाज तो ऐसे ही चलेगा। ठीक है, तो स्ट्रक्चरल जो है वो जैसे मैंने कहा रिसोर्सेज और पावर के हिसाब से देखता है कि किस तरह से जो अमीर और पावरफुल लोग हैं वो किस तरह से कम पावरफुल लोगों को मैनिपुलेट करते हैं और उनसे रिसोर्सेज एक्सट्रैक्ट करके अपने पास रख लेते हैं और दूसरे लोगों तक नहीं पहुंच पाते वो रिसोर्सेज। सो देयर आर सेवरल वेज ऑफ लुकिंग एट सोशल इश्यूज एंड सोशल प्रॉब्लम्स। ये दो कंटिन्यूम के एंड थे, इस बीच में बहुत सारे हैं, इवन अब पोस्ट स्ट्रक्चरल पर्सपेक्टिव भी आया है और भी और पर्सपेक्टिव आते हैं, लेकिन मेरा यहाँ पे मकसद आप लोगों से इंटरेक्ट करके और आप लोगों तक बात पहुंचाने का मकसद ये है कि डोंट टेक एवरीथिंग फॉर ग्रांटेड। इफ द मीडिया सेज सो, इफ द गवर्नमेंट सेज सो, तो फिर तो और उसके ऊपर गौर करने की जरूरत है कि क्या ये वाकई ये प्रॉब्लम इस वजह से हो रही है या किसी और वजह से हो रही है। Am I kind of not audible, but am I able to make you to understand what I'm saying? मेरी बात आप तक पहुंच रही है? Yes sir, बिल्कुल, बहुत आराम से, आसान ज़बान में और बहुत अच्छे से। Thanks sir. Thank you so much. Now आप लोग क्योंकि टीचर एजुकेटर्स हैं और बाकी टीचर्स भी मौजूद हैं, मैं अपनी ज़्यादातर क्लास में बहुत इसका इस्तेमाल करता हूं कि सपोजिंग देर इज़ एन अंडर परफॉर्मिंग चाइल्ड इन अ स्कूल, कोई भी एक बच्चा जो एक अंडर परफॉर्मिंग है, जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं उससे कम उसके मार्क्स आ रहे हैं, जो आपके मिनिमम लेवल्स ऑफ लर्निंग या जो भी आप कहते हैं उसके हिसाब से उसके नंबर कम आ रहे हैं, अब आप एज अ टीचर उसको कैसे देखेंगे? ये यही अप्रोच जो है वो तय करेगी कि आप आपका आगे का डायरेक्शन क्या होगा, उस प्रॉब्लम उस बच्चे को हम किस तरह से देखते हैं। इज ही अ प्रॉब्लम चाइल्ड? इफ ही इज अ प्रॉब्लम चाइल्ड देन वो वाला जो पहला वाला पर्सपेक्टिव है हमारा, फिर उस तरह से माइंड चलना शुरू होगा कि इस बच्चे की पहले तो आईक्यू टेस्ट कराओ या फिर इसकी सोशल एबिलिटी स्केल्स पे दो तीन चीजों पे चला के देखो कि कहाँ तक पहुंचा ये, कैसा है, क्या नहीं है, क्यों ये नहीं कंसंट्रेट करता है, इसको आपने फिर लेबलिंग भी शुरू कर दीजिए कि साहब इसको ADHD है, ये फलाने स्पेक्ट्रम पे है, ये फलाना हो गया इसके साथ। ये सारी चीजें एक पर्सपेक्टिव है, वो ज्यादा होगा काउंसलिंग के लिए उसे भेजा जाएगा, अदरवाइज उसको कहा जाएगा कि भाई तुम स्कूल बदल लो, तुम्हारे बस का नहीं है स्कूल में चलना। दूसरा पर्सपेक्टिव है कि मैं पहले अपने स्ट्रक्चर को देखूं, एजुकेशनल सिस्टम को, क्या मेरा एजुकेशनल सिस्टम जो मैं जिसके अंदर वो बच्चा दाखिल हुआ है बहुत उम्मीदों के साथ, क्या उसकी रिक्वायरमेंट्स को, उसकी नीड्स को रिकग्नाइज करता है? क्या हम ये रिकग्नाइज करते हैं कि हर बच्चा अलग अलग इंफरादी शख्सियत, अलग अलग कैपेबिलिटीज के साथ क्लासरूम में एंटर करता है, अलग अलग बैकग्राउंड के साथ क्लासरूम में एंटर करता है और हर बच्चे के साथ एक ही इंस्ट्रक्शनल सिस्टम काम नहीं करेगा? क्या हम ये देखते हैं कि क्या हमारा करिकुलम, सिलेबस, क्लासरूम ट्रांजैक्शंस इतने इंटरेस्टिंग है कि हर तरह के बच्चे का इंटरेस्ट बांध के रखेगा? हमने ये देखा कि हमारे टेक्स्ट बुक्स के अंदर जो कहानियां हैं, जो एग्जांपल्स हैं, जो जो भी चीज़ें हम प्रेजेंट कर रहे हैं, क्या बच्चा उससे रिलेट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा? क्या हमारा टेस्ट का और इसका सिस्टम जो है उस बच्चे को बहुत स्ट्रेस्ड आउट कर रहा है? क्या हमारे टीचर्स एडिक्वेटली सेंसिटाइज और ट्रेंड हैं? तो देर आर टू वेज ऑफ लुकिंग एट द सेम प्रॉब्लम।
One, I am looking at the system itself and seeing कि क्या system ऐसा क्यों ऐसा तो नहीं है कि system की वजह से इस बच्चे को दिक्कत हो रही है या ये बच्चा अपने आप में कुछ कुछ ऐसा भी हो सकता है कि जो भी उसकी problems हो जो कि उसकी फैमिली से लर्नर होने की वजह से हो सकता है जो कि उसकी फैमिली में की वजह से हो सकता है जो कि उसकी फैमिली में कोई सपोर्ट ना होने की वजह से हो सकता है सो मेनी थिंग्स सो व्हेन वी लुक एट अ चाइल्ड इन अ क्लासरूम अगेन वी हैव सो मेनी अप्रोचेस टू यूज एंड आई थॉट दैट दिस वाज एन अपॉर्चुनिटी फॉर मी टू सेंसिटाइज यू टू स्टार्ट लुकिंग एट इश्यूज फ्रॉम योर पर्सपेक्टिव फ्रॉम योर अंडरस्टैंडिंग और जब आप इस तरह की जब आप स्ट्रक्चरल पर्सपेक्टिव से या उस तरह से देखना शुरू करेंगे फिर आप सोशल जस्टिस की बात करेंगे फिर आप नॉन डिस्क्रिमिनेशन की बात करेंगे फिर आप इक्वालिटी की बात करेंगे तो उस तरह से फिर आपका जो इंटरवेंशन सिस्टम जो आप जहन में बनाएंगे कि इसको क्या किया जाए वो बिल्कुल नए डायरेक्शन में चला जाता है और अगर हम इंडिविजुअल में प्रॉब्लम लोकेट करेंगे तो वो सीधा स्कूल सोशल वर्कर के पास या स्कूल काउंसलर के पास वो बच्चा भेज दिया गया आपने अपना अल्लाह झाड़ा कि मैंने तो बता दिया था आपको वो पेरेंट्स को बुला के डांटेंगे वो बच्चे को ट्यूशन लगा देंगे बच्चा वहीं के वहीं एक साल बाद भी उसी पोजीशन में रहेगा तो प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करना प्रॉब्लम्स को डिफाइन करना प्रॉब्लम्स को एनालाइज करना ये भी बहुत ज़रूरी है और ख़ासतौर से टीचर्स को जिसका जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप लोगों की समाज की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा है सो आई वुड अर्ज यू टू स्टार्ट थिंकिंग इन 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 दिस काइंड ऑफ डायरेक्शन बिफोर वी कम टू दिस मेन पार्ट ऑफ दिस प्रेजेंटेशन दैट आई हैव तो अभी तक के अगर किसी को कोई सवाल हो हालांकि मॉडरेटर ने कहा है कि वो चैट बॉक्स में लिख दें अनफॉर्चुनेटली मुझे ये दोनों चीज़ें एक साथ करना नहीं आता या तो मैं बोल सकता हूँ या मैं चैट बॉक्स देख सकता हूँ सो आई विल नॉट बी एबल टू लुक इन द चैट बॉक्स व्हेन आई एम टॉकिंग सो इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन आई कैन टेक दैट क्वेश्चन इफ एनीवन हैज एनी ऑब्जर्वेशंस आई कैन टेक दैट ऑब्जर्वेशन बिफोर आई मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस ओके वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैंने क्विकली पढ़ लिया का कहना ये है कि अगर सोशल सर्विसेज होंगी तो डिपेंडेंसी होगी तो कब तक के हम सोशल सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे एंड दिस इज द डोमिनेंट नैरेटिव दैट इज गोइंग ऑन फॉर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स पर्टिकुलरली विद रिस्पेक्ट टू सब्सिडीज एंड सर्विसेज जो कि एक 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 नैरेटिव बन गया है कि जिसको भी अगर हमने सोशल सर्विसेज दी दैट मींस दैट पर्सन इज नॉट अ प्रोडक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी एंड वी आर क्रिएटिंग डिपेंडेंट्स ऑन ऑनेस्ट टैक्सपेयर्स लाइक अस नाउ द इशू हियर इज दैट द इंडियन स्टेट बाय द कॉन्स्टिट्यूशन इज अ वेलफेयर स्टेट एंड the preamble to the constitution and the various provisions of the constitution lay down very clearly that what is the responsibility of the state theek hai to jab hum welfare state hain humne abhi tak to welfare state hai hi on at least on paper even in a liberalized economy aur dusra hamara constitution bhi abhi tak intact hai जिसके लिए हम सब लोग जो है वो कसम खा के जो है वो मंत्री बनते हैं और एमएलए और एमपी बनते हैं और उसको प्रोटेक्ट और प्रमोट करने की बात करते हैं उसके अंदर ये क्लियर डायरेक्शंस हैं दैट द स्टेट शैल मेक प्रोविजंस फॉर ए बी सी डी ई क्यों क्योंकि ये अजम्पशन है कि जो प्रेजेंट इकोनॉमिक कल्चरल पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें देर विल बी सर्टेनली पीपल हु विल बी मार्जिनलाइज्ड देर विल बी पीपल हु विल बी डिस्क्रिमिनेटेड अगेंस्ट बिकॉज देर इज अनइवन डेवलपमेंट सम पीपल विल हैव मोर एक्सेस टू रिसोर्सेज एज कंपेयर टू द अदर पीपल एंड देयरफॉर
सिंपली इक्वालिटी से काम नहीं चलेगा, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी से काम नहीं चलेगा। इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी का मतलब तो ये हुआ कि एक फर्स्ट जनरेशन लर्नर और एक सिविल सर्विसेज की बैकग्राउंड की फैमिली बैकग्राउंड वाले प्रोफेसर्स की फैमिली बैकग्राउंड के बच्चों को आप एक साथ कम्पीट करा के कहें कि हमने अपॉर्चुनिटी तो दोनों को साथ दी थी, अब आप नहीं आ पाए तो हम क्या करें। वी नीड टू मूव टूवर्ड्स इक्विटी वेयर एवरीवन इज प्रोवाइडेड विद द इक्वल अपॉर्चुनिटीज फर्स्ट। सबके लाइफ सर्कमस्टांसेस को सिमिलर करके तभी तो एक साथ दौड़ाया जाएगा, वरना ये रेस तो अनइवन रेस हो गई। इसलिए ये एक्नॉलेज कर लीजिए कि हाँ हमारे यहाँ इनइक्वालिटी है इकोनॉमिक सिस्टम में। वी आर ब्लाइंडेड बाय द वेस्ट फोकस ऑन इंडिविजुअलिज्म और हम ये समझते हैं कि इंडिविजुअल सक्सेस जो है वो बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन इंडिविजुअल सक्सेस अपने आप में कुछ नहीं होती जब तक समाज साथ में आगे प्रोग्रेस नहीं करता है। लिहाजा हमारी आपकी जिम्मेदारी है सबको साथ लेके चलने की। तो जो किसी चीज से महरूम है, फॉर एग्जाम्पल आई विल जस्ट गिव यू अ स्मॉल एग्जाम्पल, ICTS आंगनवाड़ी से आप सब लोग वाकिफ जानते हैं ना सब लोग पॉसिबली। ICTS आंगनवाड़ी में सर्विसेज क्या प्रोवाइड की जाती है? इम्यूनाइजेशन, बिकॉज दे कैन नॉट अफोर्ड। आप अगर प्राइवेट डॉक्टर के पास जाएंगे तो जब वो इम्यूनाइजेशन एक बच्चे का एक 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 राउंड ऑफ इम्यूनाइजेशन जो है वो 4,000 से 5,000 रुपए कॉस्ट करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको फ्री में इम्यूनाइजेशन प्रोवाइड करती है। इसके दो चीजें, एक तो बच्चा प्रोटेक्ट होता है, बाकी आपका बच्चा भी प्रोटेक्ट होता है। सिर्फ वही नहीं प्रोटेक्ट हो रहा है, अगर वो प्रोटेक्ट नहीं होगा तो वो इन्फेक्ट होगा तो आपका बच्चा भी इन्फेक्ट होगा। बिल्कुल सीधी सी बात है, इम्यूनाइजेशन देते हैं, थोड़ी अर्ली लर्निंग का स्टिमुलेशन देते हैं, प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर्स को TT का और आयरन फोलिक एसिड का सप्लीमेंट देते हैं जो कि उनको कभी ना मिले, क्योंकि वो हेल्थ सिस्टम आपका इस लायक है ही नहीं कि अगर सारी प्रेग्नेंट औरतें रजिस्टर करा लें तो क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हेल्थ सिस्टम उसको टेक केयर कर पाएगा? हाउ मेनी गायनेकोलॉजिस्ट आर देयर इन दिस कंट्री? And who can afford to go to a private gynecologist? So this service is there. Then you have supplementary nutrition, midday meal, which is not khana, which is not tasty khana. This is food that is required for the development of the brain for better cognition at that particular age. Us time pe agar bachcha malnourished hoga तो आपके पास जो बच्चे और आपके जब वो सब्सिक्वेंटली बड़े होंगे उनके स्किल्स बहुत इम्पेयर्ड होंगे, उनका कॉग्निशन नहीं डेवलप होगा, उनका ब्रेन नहीं डेवलप होगा। अर्ली सिमुलेशन एक्सरसाइजेस इसीलिए कराई जाती हैं वो टीचर्स जो प्ले वे मेथड से, इज फॉर सिमुलेशन ऑफ देयर ब्रेन डेवलपमेंट। तो हम अपने नेशनल डेवलपमेंट के टारगेट्स को मीट करने के लिए अपनी पॉपुलेशन को प्रिपेयर कर रहे हैं, आप किसी पे एहसान नहीं कर रहे हैं, ठीक है? सो प्लीज ये डिपेंडेंसी वाला मॉडल जो है ना, जो ये नैरेटिव है, इसको थोड़ा सा और क्रिटिकली सोचिए, समझिए, अपने दोस्तों से डिस्कस करिए, अपने टीचर्स के साथ डिस्कस कीजिए। This is a very unfortunate narrative that has started going around ke aisa subsidies and other things are not in the interest of society. Yes, we should definitely phase out, lekin wo jab hoga tab aap systems arrangement aisa kar de samaj ka ki aapki zarurat na pade usko. Seedhi si baat, you provide food work to all, you provide food to all, they will not come to your anganwadi. आप काम दे दीजिए सबको ठीक ठाक, आप एजुकेशन सिस्टम ठीक कर लीजिए, मिलियंस ऑफ ग्रेजुएट्स जो अनएम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयबल ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस कर रहा है आपका सिस्टम, उसको ठीक करिए, एम्प्लॉयबल बनाइए, उनको नौकरियां दीजिए, जरूरत नहीं पड़ेगी, दे विल बी एबल टू अफोर्ड टू टेक केयर ऑफ देयर चिल्ड्रन एंड फैमिलीज। सो दैट आई थिंक
थोड़ा सा उसको रीथिंक करने की जरूरत है इस अप्रोच के. ठीक है, शुड आई मूव ऑन? आई कैन मूव ऑन? यस प्लीज. यस ओके ओके. सो नाउ अपार्ट फ्रॉम दिस फोकस दैट आई वाज गिविंग, देयर आर सो मेनी अदर चैलेंजेस दैट आर कमिंग अप. और जो हम आगे चैलेंज देख सकते हैं कि क्या हो सकते हैं, तो उसमें सबसे बड़ा चैलेंज और अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है कि जब 35 साल पहले मैंने सोशल वर्क में एंटर किया था तो सबसे बड़े समस्या हिंदुस्तान की पॉवर्टी थी. आज जब हम लोग रिटायरमेंट की तरफ जा रहे हैं तो भी भारत की समस्या पॉवर्टी अपने आप में अपनी जगह पे मौजूद है. तो पॉवर्टी हो गया, वॉयलेंस है, ट्रैफिकिंग है, आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, मास माइग्रेशन हो रहा है, एक्सट्रीमिज्म इन थॉट एंड एक्शन डेवलप हो रहा है, क्लाइमेट चेंज एंड डिजास्टर्स आपके सामने आ रहे हैं. ये आगे जो हमारे पास ऑलरेडी जो हमारा बैग भरा हुआ है सोशल प्रॉब्लम से, उसके ओवर एंड अबव ये और प्रॉब्लम्स आपके सामने, नेक्स्ट जनरेशन के सामने डेफिनेटली खड़ी होंगी. तो इसको देखना बहुत जरूरी है कि जो एक्सट्रीमिज्म और रेडिकलिज्म है, जैसे थॉट में भी और एक्शन में भी लोगों के अंदर आ रहा है, जो अक्सर जो है वो वायलेंट एक्सट्रीमिज्म में कन्वर्ट हो जाता है, दैट इज वन मेजर चैलेंज. और वायलेंट एक्सट्रीमिज्म और एक्सट्रीमिस्ट थॉट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि इससे जो है वो आपकी कम्युनिटीज बड़ी सस्पिशियस, बड़ी फ्रैक्चर्ड और बहुत डिवाइडेड कम्युनिटीज बनती हैं. और अगर हमारी छोटी छोटी कम्युनिटीज भी इस तरह से सस्पिशियस और फ्रैक्चर्ड और डिवाइडेड होंगी तो नेशन बिल्डिंग कभी भी नहीं हो सकती. तो आपका लाख अच्छा सिस्टम एजुकेशन का आप बना दें, लेकिन अगर वहाँ पे रिलीजियस इंटॉलरेंस है, डिस्क्रिमिनेशन है और समाज हमारा ठीक से नहीं है, क्या नाम है, ऑर्गेनाइज्ड, सो यू विल नेवर प्रोग्रेस, यू विल नेवर बी एबल टू प्रोग्रेस. द सेकंड थिंग दैट आई हैव बीन सेइंग फॉर सम टाइम इज कि ये जो अब वक्त आया है, जो इस वक्त चल रहा है, आप भी उसको शायद एहसास करेंगे कि ये जो है वो नजरिए का नहीं रहा आइडियोलॉजी एनीमोर. अब ये फाइट आइडियोलॉजी की इतनी नहीं रही है जितनी आइडेंटिटी की एज आ गई है. एवरीवन एवरीथिंग इज रिवॉल्विंग अराउंड आइडेंटिटी. मेरा हिंदुस्तान के अंदर नेशनल आइडेंटिटी और रिलीजियस आइडेंटिटी, ये आइडेंटिटीज जो हैं, और अपनी कल्चरल आइडेंटिटीज और रीजनल आइडेंटिटीज, ये बहुत स्ट्रांगली एसर्ट कर रहे हैं. और आपको ये हैव टू बी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि ये आइडेंटिटी जो है, ये शिनाव साध जो कर रही हैं, ये कोई बहुत क्या नाम है, पॉजिटिव पर्सपेक्टिव तरीके से नहीं आ रहा है, बल्कि बहुत प्रॉब्लमेटिक तरीके से ये आइडेंटिटीज फॉर्मेशन और आइडेंटिटी एसर्शन सामने आ रहा है, जिसमें जिनोफोबिया भी शुरू हो गया है. कुछ मुल्कों में माइग्रेंट्स को नहीं आने देना है, कुछ मुल्कों में एक पर्टिकुलर मजहब के लोगों को नहीं आने देना है, कुछ मुल्कों में एक पर्टिकुलर नस्ल के लोगों को टारगेट किया जा रहा है. तो और हिंदुस्तान के अंदर भी इसी तरह के रीजनल और हर तरह के वेरिएशंस मौजूद हैं. तो एक एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ हम ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं. अब ग्लोबलाइजेशन सिर्फ ट्रेड का ग्लोबलाइजेशन नहीं था. अगर ग्लोबलाइजेशन की हम बात करते हैं तो इट वॉज ऑल्सो अबाउट ग्लोबलाइजेशन ऑफ पीपल एंड ग्लोबलाइजेशन ऑफ आइडियाज. कि यूरोप का आइडिया हिंदुस्तान तक पहुंचे, हिंदुस्तान का आदमी आइसलैंड में भी जाके काम कर सके और वेस्टर्न अफ्रीका के लोग आके एशिया में काम कर सके. तो जब हमारा इस तरह का एटीट्यूड होगा जो पैरोकियल और बहुत ही नैरो, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सब बेकार हो जाएंगी. और दूसरा जो मैंने उस वक्त भी कहा कि पावर्टी, इनइक्वालिटी, डिस्क्रिमिनेशन, तो क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन से ही
ज्यादातर पावर्टी जो है वो और इंटेंसिफाई होती है, बिकॉज इट इज देन रिफ्लेक्टेड इन हायर अनएम्प्लॉयमेंट, सोशल असिस्टेंस पेमेंट होता है, फिर लोअर वेजेस मिलती हैं लोगों को जो डिस्क्रिमिनेटेड पॉपुलेशन है, और कुछ लोगों को पर हम सोशल स्टिग्मा लगा के और उनको डिस्क्रिमिनेट करना शुरू कर देते हैं. तो इनइक्वालिटी, डिस्क्रिमिनेशन और पावर्टी का जो लिंक है उसको भी समझने की जरूरत है. और डिस्क्रिमिनेशन जो है मेरे हिसाब से वो बेसिक कॉज है इनइक्वालिटी का, और वो हर जगह मैनिफेस्ट करता है. क्लासरूम में भी मैनिफेस्ट करता है, आपकी कॉलोनी में भी मैनिफेस्ट करता है, और हमने बहुत अच्छे से सब लोगों ने पिछले 3 सालों में खूब प्रैक्टिस किया है. जब कोरोना फैला तो हमने अपनी मेट को सबसे पहले बाहर किया, फिर चौकीदार से कहा कि घर के अंदर नहीं आओगे, बाहर से ही बात करो. ड्राइवर से कहा भैया तुम घर पे रहो, गाड़ी में खुद चला लूंगा. किया सबने, क्यों किया? कोरोना तो अपर मिडिल क्लास लेके आया था हिंदुस्तान में एयर ट्रेवल से. मेरी मेट तो नहीं गई थी ताइवान, मेरा दोस्त ही तो गया था चाइना या ताइवान या जहां से भी एयर ट्रेवल करके आया है, वही तो लेके आया था. डिस्क्रिमिनेशन का टारगेट कौन मिला? सबसे आसान, पानी वाला, मेड, ड्राइवर, कुक, चौकीदार. तो इस उसमें ना रहे कि हम बहुत हमें बहुत मॉडर्न हो गए हैं. वी हैव ऑल अनफॉर्चुनेटली प्रैक्टिस डिस्क्रिमिनेशन, और जहां से ये डिस्क्रिमिनेशन शुरू होता है वहीं से इनइक्वालिटी शुरू होती है, वहीं से पॉवर्टी और इंटेंसिफाई हो जाती है. तो सबसे पहले तो डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करना, उसके साथ धीरे धीरे इनइक्वालिटी और ये सारी चीज़ें ख़त्म होंगी. तो इस चीज़ को मैं इसमें और नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन अगर किसी को दिलचस्पी है तो जो बर्मा और जो रोहिंग्यास की प्रॉब्लम है वो बहुत क्लियरली डिस्क्रिमिनेशन की और उसके बाद पॉवर्टी और उसके बाद फिर वॉयलेंस की बहुत वेरी वेरी क्लियरली एवरीवन हैज डन वंडरफुल स्टडीज ऑन देम. ये बहुत क्लियरली निकल के आया है कि वो होता है. तो हमारी जिम्मेदारी फिर ये बनती है कि हम ये देखें कि कौन से स्ट्रक्चर्स हमारे अराउंड हैं ऐसे जहां पे डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस हम लोग डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से कर रहे हैं. उन स्ट्रक्चर्स को आइडेंटिफाई करें, उनको खत्म करें, लोगों तक के उनकी अधिकार पहुंचाएं. जिस डेवलपमेंट नैरेटिव का हम पार्ट हैं उस डेवलपमेंट नैरेटिव से बहुत सारे इंडिजिनस लोगों की जो राइट्स हैं वो बहुत वायलेट हुई हैं. ट्राइबल पॉपुलेशन के घर ख़त्म हो गए हैं, वहां पे आपके डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लग रही हैं, उनका कल्चर ख़त्म कर रहे हैं. हम ही आप बहुत खुश हो के उस सबको बढ़ावा दे रहे हैं. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट दीज आर सो मेनी थिंग्स दैट आर देयर. और जो मैंने पहले भी कहा कि जो आपका मैं ये सारी चीज़ें मैं आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरा ये फर्म बिलीफ है कि ये किसी ना किसी फॉर्म में आपकी क्लासरूम के अंदर ये सारी चीज़ें आएंगी, ये बिल्कुल आएंगी और आ भी रही हैं. ठीक है, सो वी हैव टू बी वेरी माइंडफुल ऑफ ऑफ ऑल दीज थिंग्स दैट व्हाट इज बीइंग मैनिफेस्टेड इन द क्लासरूम. अब मुझसे ये कहा गया कि रोल ऑफ सोशल सर्विसेज इन कंटेम्प्रेरी इंडिया. सोशल सर्विसेज का मतलब क्या हुआ? सोशल सर्विसेज का मतलब ये हुआ जो भी पब्लिक सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं ताकि लोगों को, खासतौर से वो ग्रुप्स जो डिसएडवांटेज्ड हैं, जो अपने इकोनॉमिक और उससे एजुकेशनल लेवल से उन सर्विसेज तक नहीं पहुंच पाते, उन तक वो सर्विसेज पहुंचाने को हम सोशल सर्विसेज कहते हैं. अब वो सोशल सर्विसेज चाहे गवर्नमेंट रन करे, चाहे वो एनजीओ के थ्रू रन करे, या एनजीओ किसी और प्राइवेट फंडिंग के थ्रू उसको रन करे, वो सब सोशल सर्विसेज के अंदर आते हैं. जिसके अंदर
जिसे मैंने अभी कहा ICDS प्रोग्राम है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा एक सोशल सर्विस प्रोग्राम है। चाइल्ड प्रोटेक्शन, जिसमें प्रोटेक्शन ऑफ द चाइल्ड अगेंस्ट सेक्सुअल अब्यूज एंड अदर थिंग्स, ये सारी चीज़ें आती हैं, निकलेक्ट और चाइल्ड लेबर और स्ट्रीट चिल्ड्रन, ये इसकी सर्विसेज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नमेंट की होती हैं, वो सर्विसेज में आती हैं। फैमिली काउंसलिंग सेंटर्स भारत सरकार चलाती है, because not everyone can afford a private counselor. तो जब एक किसी तरह के डोमेस्टिक डिस्प्यूट होता है तो एक गवर्नमेंट फैमिली काउंसलिंग सेंटर में जाके लोगों से कहा जाता है कि भाई सुलह कर लीजिए या जो भी आपको करना है वो कर सकते हैं। थेरेपी, ओल्ड एज होम्स, ओल्ड एज सपोर्ट, अनएम्प्लॉयमेंट लिंकेज आपका, ये सारी चीज़ें जो हैं ये सोशल सर्विसेज के उसमें आती हैं। आवर रोल, because you are not trained as a social worker, is basically limited to very small things, but they are huge things. First is ki aap apne around aur apne classroom aur uske sath sath uska jo parent group aur jo aapka community group nikal ke aata hai usme aise kaun se log hain who require help. That is the first thing that we have to identify. Identify all those people, all those groups or communities which need your help. Second is, once we identify kaun log hain, then we identify or assess ki inki need kya hai. What is the extent of their need? Inki kya situation hai? Inki kya strengths hai? इनको क्या चैलेंजेस हैं, इनके क्या सपोर्ट नेटवर्क्स अभी एग्जिस्ट करते हैं, क्या ये प्रॉब्लम्स अपने आप हैंडल कर पाएंगे अगर इनको ये सब कर दिया जाए, तो ये एक असेसमेंट करना भी ज़रूरी है। और थर्ड जो हमारा वो बनता है रोल, वो कनेक्टिंग दीज पीपल विद द रिसोर्सेस। रिसोर्सेस क्या? जो सोशल सर्विसेज हैं। तो आपका रोल ये कि लोगों को की नीड को समझना, दूसरा सोशल सर्विसेज को समझना और इनको सिर्फ मैच करा देना। तब अगर आप अपने मेट के आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स बनवा दें, उसको ये बता के फलाने कॉलोनी में फलाने एक जगह पे ये आधार सेंटर है, वहां तुम इस वक्त जाओ, अपना फोन लेके जाओ और तुमको ये दिखा दो डॉक्यूमेंट्स फलाना, तुम्हारा आधार बन जाएगा, which is an identity document. That is what your role is of linking social services with the needs of the people. या अगर कोई educated unemployed है, and if you link that person with an employment exchange, saying you go there, you go and register yourself, and then you be in touch with those people, that is what your role would be. Great. आप लोगों को तो शायद वो पढ़ाया भी जाता है कि early detection of disabilities and other things. So if you are able to, as a teacher, identify children who have issues with their vision, aur unko seedha sa services se link karke ke bhai ye raha government hospital hai, ye falana hospital hai, yahan pe aapko aankh ka doctor aata hai, ye ya ye school health program hai hum Delhi sarkar ka, uske sath usko link kiya ke bhai is bacche ko ye problem hai, iske sath isko link kar dijiye. सो कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस तो बहुत हैं और उसके लिए हमारे पास सर्विसेज शायद ना हो, लेकिन अगर हम चैलेंजेस को ब्रेक डाउन करके स्मॉलर मैनेजेबल प्रॉब्लम, जब आप प्रॉब्लम को ब्रेक डाउन करते हैं तो कभी कभी उसके अंदर से चार पांच ऐसी होती हैं जो इमिजिएटली सॉल्व हो जाती हैं सिर्फ लिंक करने से। या बहुत बहुत बार तो आपने खुद ही फोन करके कहा कि भैया जरा सा इसका काम कर दो, उसका काम हो जाता है, होता है नहीं होता है। तो एक लार्जर प्रॉब्लम जब एक आदमी प्रेजेंट करता है, उसको अगर आप ब्रेक डाउन करें तो उसके चार पांच कंपोनेंट्स तो ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट होते चले जाते हैं। सो आवर रोल इज एन इज टू अंडरस्टैंड वन व्हाट द ग्रुप दैट वी आर डीलिंग विद डिसएडवांटेज और क्या उनकी समस्या है, दूसरा सर्विसेज किस नेचर की सर्विसेज एग्जिस्ट करती है, वो किसी प्रोग्राम की शक्ल में भी हो सकती हैं, वो किसी स्कीम की शक्ल में भी हो सकती हैं, वो किसी सर्विस की शक्ल में भी हो सकती है। हाँ, जैसे सुविधा केंद्र हैं, भारत सरकार ने बनाए हैं,
वहाँ पे आपका राशन कार्ड भी बनता है, आपका आधार कार्ड भी बनता है, आपका लेबर कार्ड भी बनता है, आपके यहाँ आपकी कॉलोनीज में खासतौर से जो लोग ऑर्गेनाइज कॉलोनीज में रहते हैं वहाँ पे जो सिक्योरिटी गार्ड है अगर उनका लेबर कार्ड बन जाएगा तो नेक्स्ट टाइम समथिंग लाइक दिस हैपेंस उनको कुछ सरकार जो है वो 800-900 हज़ार रुपये महीना देना शुरू कर देगी जो देती है इस टाइम पे। बट उनके पास लेबर कार्ड नहीं है, लेबर कार्ड क्यों नहीं है क्योंकि आधार कार्ड नहीं है, आधार कार्ड क्यों नहीं है क्योंकि वो यहाँ है ही नहीं। तो वो लिंकिंग कराना, वो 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 रोल अगर आप ले लें तो ही बहुत बड़ा एक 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 क्या नाम है सोशल चेंज की तरफ हम लोग बढ़ सकते हैं। और जहाँ जहाँ बहुत बार ये भी होगा कि जो सोशल सर्विसेज है क्योंकि ब्यूरोक्रेसी बनाती है तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐसे होते हैं कि एक आदमी खड़ा है और दिख रहा है कि इसको ये इसकी ज़रूरत है लेकिन उसके जो रूल्स और रिक्वायरमेंट्स हैं वो उसको फिलफिल नहीं कर पाता है। एंड सो आवर रोल इज नॉट टू कम अवे फ्रॉम देयर एंड से चलिए कोई बात नहीं अब मत दीजिए इसको, बट आवर रोल इज टू चैलेंज दोज रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑन बिहाफ ऑफ दिस पर्सन कि इसको बदलिए। जैसे गवर्नमेंट ने RTE के अंदर डोमिसाइल और आइडेंटिटी के डॉक्यूमेंट्स को ख़त्म किया कि बगैर आधार के बगैर राशन कार्ड के भी बच्चों के स्कूलों में दाखिला होना चाहिए। तो दैट इज बिकॉज ऑफ एडवोकेसी बाय अ लॉट ऑफ पीपल सेइंग नॉट एवरीवन हैज आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स बिकॉज ऑफ देयर पिक्यूलियर सोशल सर्कमस्टांसेस एंड देयरफॉर डू अवे विद दिस अदरवाइज यू आर डिप्राइविंग चिल्ड्रन ऑफ एजुकेशन। सो यू हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डू। आपका रोल जो है वो जितना आप उसको बढ़ाना चाहें उतना बढ़ा सकता है लेकिन एक लिमिटेड पर्सपेक्टिव से अगर मैं देखूं तो जो मैंने आपके साथ अभी शेयर किया है एक सिर्फ यही कि पहले तो प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करिए, पर्सपेक्टिव अपना लेके आइए माइंड में कि किस तरह से प्रॉब्लम्स ओरिजिनेट होती हैं एंड हाउ पीपल लुक एट प्रॉब्लम्स बिकॉज द वे यू लुक एट प्रॉब्लम्स यू विल देन डिवाइस सॉल्यूशंस अकॉर्डिंगली। तो दूसरा जो मैंने आपके साथ बात करी कि वो क्लाइंट ग्रुप को समझना और सोशल सर्विसेज को समझना और इन दोनों को लिंक कर दीजिए, बस दैट इज ऑल आई वांटेड टू शेयर विद यू। सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन क्लैरिफिकेशंस आई विल बी वेरी हैप्पी टू टेल। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर दिस लवली सेशन। और बहुत ही आई होप मेरी वॉइस क्लियर आ रही हो। जी जी आ रही है। तो सर सीरियसली बहुत कुछ सीखने को मिला एंड आपने कुछ ऐसे क्वेश्चंस पूछे जिसमें बहुत सोचने को भी मिला, जैसे जो आपने डिस्क्रिमिनेशन वाला पॉइंट रखा कि कोविड के बीच में आई थिंक मोस्ट ऑफ अस ओनली कंसिडर्ड इट एज कि हम अपने आप को सेव कर रहे हैं, हम अपने साथ वालों को सेव कर रहे हैं, बट एक्चुअल में वी वर अननोइंगली प्रैक्टिसिंग डिस्क्रिमिनेशन। एंड सर आपने बहुत ब्यूटीफुली ये चीज हमें समझाई। एंड अगर किसी को क्वेश्चन है तो फिर बोला गया था आप चैट बॉक्स में लिख दीजिए, एंड सर आपने बीच में जो एक क्वेश्चन है तो उसे एड्रेस कर ही दिया था। सो अगर किसी को अभी भी क्वेश्चन है आप अपना नाम चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम बोल देंगे, आप अनम्यूट करके सर से क्वेश्चन पूछ पाएंगे। मीनवाइल सर मेरा एक क्वेश्चन था कि आपने हमें जब समझाया कि हमें सिस्टम के बारे में सोचना चाहिए और हमें दो एक्चुअली आपने पर्सपेक्टिव बताए, एक सिस्टम वाला एंड दूसरा आपने बताया कि इंडिविजुअल इशू वाला। तो सर एक स्टूडेंट की जब हम प्रॉब्लम को डील कर रहे होते हैं सो फर्स्ट अप्रोच हमें कौन सी लेनी चाहिए या फिर हमें दोनों को साथ में लेकर चलना चाहिए इश्यूज में? देखिए आई एम ग्लैड यू आस्क्ड दिस क्वेश्चन बिकॉज़ दिस इज अ क्लेरिफिकेशन दैट इज रिक्वायर्ड। ये आइदर और नहीं है, हालांकि ये आपका पॉलिटिकल आइडियोलॉजी और पर्सपेक्टिव भी बताता है, लेकिन व्हेन इट कम्स टू हेल्पिंग अ चाइल्ड फॉर एग्जांपल इसमें मतलब जब बैंडेड की जरूरत है तो बैंडेड तो लगेगा ना, डॉक्टर तो बाद में आएगा। सो इफ पीपल आर डाइंग ऑफ हंगर फॉर एग्जाम्पल देन यू हैव टू बी चैरिटेबल एंड गिव देम फूड, फिर बाद में देखेंगे कि इसको स्किल और एम्प्लॉयमेंट और इसकी की जरूरत है और सिस्टम जो है वो नहीं दे पा रहा है और उसके लिए फिर हम लड़ेंगे, लड़ते रहेंगे। लेकिन दोनों चीजें साथ चल सकती हैं और चलनी भी चाहिए। जब किसी चीज की एक इमीडिएट नीड है
तो उस नीड को सर्विस से अगर वो पूरी हो रही है तो उसको पूरी करने की जरूरत है. दैट इज द फर्स्ट थिंग. द सेकंड इज दैट वी शुड बी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट. हमारे अपने जहन में तो ये रहना चाहिए ना कि ये प्रॉब्लम इसकी नहीं है बच्चे की, लेकिन फिलहाल इस सब ये समस्या का हल यही निकलना है शॉर्ट टर्म में. लॉन्ग टर्म में वी हैव टू रिवाइज आवर टेक्स्ट बुक्स. लॉन्ग टर्म में वी विल हैव टू एंश्योर दैट द टीचर इज मोर सेंसिटिव. लॉन्ग टर्म में वी विल हैव टू एंश्योर दैट देयर इज नो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इन माय स्कूल एंड दैट मील्स कुक्ड बाय लोअर कास्ट टीचर्स विल बी ईटन बाय एवरीवन. तो ये दोनों आइदर और नहीं है इन द इमीडिएट सिचुएशन, बट इन द लॉन्गर रन यस यू हैव टू टेक अ स्टैंड. ओके, थैंक यू सो मच सर इसको आंसर करने के लिए. एंड आपने अच्छे से समझाया है कि स्टूडेंट्स को डाउट्स भी नहीं आए. सो आई वुड लाइक टू हैंड ओवर द माइक टू अरफा. थैंक यू. नाउ I would like to welcome the person who has command on physics, जो हमारी daily life को हर class में physics से जोड़ती हैं. Professor Gurjeet Kaur ma'am, I want to give brief description about her academics. She is the well-known professor of Jamia Millia Islamia, Department of Teacher Training and Non-Formal Education. Currently, she is coordinator of B.Ed. General. Her field of research is cognitive science and science education. She has done her PhD on the study of the effectiveness of an instructional design development for bridging the gap between the shared and the alternative conception of future physics teacher. मैं आप सभी को ये बताते हुए काफी proud feel कर रही हूँ कि हमारी गुरजीत कौर मैम physics के साथ साथ शेर व शायरी भी करती हैं, ना कि एक जुबान में बल्कि हिंदी, पंजाबी और इंग्लिश सभी में वो शेर व शायरी करती हैं. हमें हमारी डिपार्टमेंट की टीचर्स को हमेशा उनकी इस टैलेंट से लुत्फ उठाती हैं, और हमें भी पिछले एनएसएस कैंप में हमें इनकी शेर व शायरी सुनने का मौका मिला है. चलिए आते हैं. यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब खुशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया. प्लीज गिव अ बिग राउंड ऑफ अप्लाउज फॉर गुरजीत कौर मैम. आई हैंड ओवर दिस स्टेज टू यू मैम. थैंक यू आरफा फॉर दैट वेरी जनरस एंड समवॉट एम्बैरेसिंग इंट्रोडक्शन. I'm not a poetess or anything. I just do some tukbandi and that too, that's also for my ISC colleagues strictly anyhow. But thank you anyway. Thanks so much. Thank you. मुझे जिम्मेदारी दी गई है कि मैं जुबैर साहब का शुक्रिया अदा करूँ. So it's indeed a matter of pleasure for me to thank Professor Zubair Minae. Thank you, sir, for a lecture, you know, that gave us much food for thought. And that leaves us with several meaningful insights. मुझे लगता है आपने बहुत सारा एक बहुत बड़ा कैनवस आपने अपने टॉक में कवर किया. सर ने बताया और मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स भी को समझ में भी आया होगा, और मुझे लगता है आप लोग अपने एजुकेशन के फील्ड से भी इसको लिंक कर पा रहे होंगे. जुबैर साहब ने बताया कि कैसे द डिस्कोर्स ऑफ यू नो द डिस्कोर्स अराउंड द नीड फॉर सोशल वर्क cannot be divorced from the discourse around inequality. सामाजिक कार्य का जो कि जो नीड है उसे असमानताओं का नहीं किया जा सकता, दोनों को एक साथ रख के देखने की जरूरत है. तो सामाजिक कार्य की शायद नीड इसलिए है क्योंकि असमानताएं हैं, और बहुत ही मुझे लगता है बहुत ही कॉमन सेंसिकल एक नोशन है. मेरे पास इसलिए ज्यादा है क्योंकि किसी के पास कम है. It's that simple. I have more because You have less or someone else has less. तो इतनी सीधी बात है और बहुत ही मुझे लगता है सरल लेकिन बहुत ही डीप इंसाइट्स के साथ सर ने ये चीज हाईलाइट की. सर यू ऑल्सो हाईलाइटेड द नीड फॉर लोकेटिंग द प्रॉब्लम्स नॉट विद इन इंडिविजुअल्स, एटलीस्ट नॉट ऑलवेज विद इन इंडिविजुअल्स, बट ऑल्सो अमंग द स्ट्रक्चर्स. तो हमें स्ट्रक्चरल इनइक्वालिटीज को
एड्रेस करना होगा अगर हमें इंडिविजुअल, बाकी चीजें तो अपने आप हो जाएंगी, सुलट जाएंगी अगर हम लार्जर पिक्चर को जरा ठीक कर ले। तो अगर मैं ठीक समझी तो मेरे टेक अवे सर के लेक्चर से हैं। हमारे एजुकेशन में भी सर हमारे यहाँ ये थोड़ी एक टेंडेंसी है कि यू नो लोकेटिंग प्रॉब्लम्स, एज यू सेड द प्रॉब्लम्स ऑफ यू नो एडजस्टमेंट, कि हमारा सिस्टम तो इतना रिजिड है कि हम तो नहीं कुछ करेंगे उसका, बट और कई बार हमारी थीसिस भी रिसर्च भी हम कहते हैं यू नो एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स, वी डू रिसर्चेस ऑन एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स, तो कई बार वो शीर्षक ही ऐसा होता है कि आपको सोचने मजबूर करता है कि वाकई में वेयर इज द प्रॉब्लम एक्चुअली। सो वी हैव यू नो एडजस्ट फॉर इंस्टेंस, एंड आई एम श्योर मेनी ऑफ अस विल बी फैमिलियर विद दोस काइंड्स ऑफ वर्क्स, यू नो दैट हैव हाइलाइटेड द एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स ऑफ ट्राइबल्स और द एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स ऑफ अ पर्टिकुलर ग्रुप। सर आपने एक और बहुत ही गहरी बात जो की कि वी हैव टू गेट अवे फ्रॉम दिस बेनेवोलेंस एंड चैरिटेबल मॉडल ऑफ सोशल वर्क से, जो हमारी एक अवधारणा है कि सोशल वर्क हम चैरिटी कर रहे हैं या कोई बेनेवोलेंस वाला जो मॉडल है, क्योंकि ये टू वे है, इनफैक्ट ये मल्टीफेसेटेड है। मेरा वेलफेयर एंड द नोशन ऑफ वेलफेयर इज अ कलेक्टिव नोशन, मेरा वेलफेयर और किसी और का वेलफेयर अलग अलग नहीं है। मेरा वेलफेयर तभी मुमकिन है जब दूसरे का हो, और कोविड जैसी परिस्थिति ने इस चीज को बहुत ज्यादा और बहुत एम्फेटिकली हाईलाइट किया। यू नो वी कुड हैव आवर गेटेड कम्युनिटीज, हमने अपनी गेटेड कम्युनिटीज में हम सोच रहे थे हम बड़े सिक्योर हैं, मेड्स के लिए लिफ्ट अलग कर दो, हमारा ये जो लिफ्ट वो भी इसलिए क्योंकि हमसे काम नहीं हो रहा था हाथ का, तो हमने कहा कि मेड्स तो ओके दे आर अलाउड बट यू नो बिकॉज वी आर नॉट यूज्ड टू, बट लेट्स हैव सेपरेट लिफ्ट्स फॉर देम एज इफ दे हैव ब्रॉट टू अ हाउस। इट्स लाफेबल, बट उस वक्त ना ये लाफेबल था, हम आज भी हम लोग इस पे सोचते हैं तो रूह काम जाती है कि वॉट ऑल वी हैव गॉट। हेल्थ कोई एक नोशन नहीं है, हेल्थ कलेक्टिव नोशन है, इट्स अ कलेक्टिव कॉन्सेप्ट, इसीलिए हम कम्युनिटी हेल्थ की बात करते हैं। मेरी हेल्थ और आपकी हेल्थ जुड़ी हुई है, मैं ये कभी नहीं कह सकती कि मैं सेफ हूँ, सो वी हैव टू लुक एट इट फ्रॉम दैट काइंड ऑफ पर्सपेक्टिव। एंड आई थिंक सर यू ब्रॉट इट आउट वेरी ब्यूटिफुली, यू ऑल्सो हाईलाइटेड एंड यू वेरी यू नो फोर्सफुली फ्लैग द नीड टू यू नो टू अटैक द स्ट्रक्चरल इनइक्वालिटीज, और इसलिए जो इनइक्वालिटीज है, विषमताएं हैं, असमानताएं हैं हमारे समाज की, उस विमर्श को जोड़ने की जरूरत है हमारी सर्विसेज से, हमारी स्कीम्स से, चाहे वो ICDS हो या और भी स्कीम्स हो। तो कैसे द पॉलिटिकल, द सोशल, द कल्चरल हैज टू कम टुगेदर, एंड आई थिंक वी ऑल हैव टू कलेक्टिवली स्ट्राइव फॉर अ वर्ल्ड दैट इज रिड ऑफ इनइक्वालिटीज एंड मे बी रिड ऑफ द नीड फॉर सोशल वर्क। So thank you so much, sir. You are leaving me with many important takeaways, and I'm sure it's true for most of our students. Thank you very much. It was indeed a pleasure having you. Thank you. Thank you so much for wonderfully summarizing a lot of things that probably I may have left unsaid, but your summarizing has made it much more clearer for the rest of the people. It's always a pleasure to interact with students here. It's always a pleasure to be of to be able to come and talk to students here. And thank you so much once again for inviting me and for having me here. And good luck with your rest of the sessions. Thank you so much. Thank you. Thank you, Zubair sir. Thank you so much. Jeet ne formally thanks kar diya hai, lekin main apne behalf par apne department पर NSS के बिहाफ पर आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने आज छुट्टी के दिन भी अपना टाइम हमको दिया। मुझे पता है आज इंडिया में छुट्टी है, जामिया में छुट्टी है, लेकिन हम लोग अलग तरीके से काम करते हैं, लेकिन आपने अपना वक्त निकाला, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। माय प्लेजर, थैंक यू सो मच, थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू गुरजीत मैम, आपने इतने अच्छे से हमारे लिए भी कंक्लूड कर दिया, हम स्टूडेंट्स के जो जो डाउट्स रह गए होंगे वो भी आपने पूरे क्लियर करवा दिए। सो अब आगे बढ़ते हुए, वी ऑल नो दैट NSS वॉज लॉन्च इन 1969 विद द मोटो नॉट मी बट यू, मैं नहीं आप। हमने पिछले सप्ताह में पूरे उत्साह व उमंग के साथ इस मकसद को जानने और समझने का प्रयास करा। Try to understand that the welfare of an individual is ultimately depend on the welfare of society on the whole. Ek insaan ki falah aur behboodi mukammal taur par samaj se judi hui hai. Jab tak hum samaj ko improve nahi karenge, hum khud bhi improve nahi ho sakte.
एनएसएस एंड साथ ही सीसीए के जरिया हम समाज में रहने, एक दूसरे की मदद करने, एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना सीख रहे हैं। The main objective of NSS is to understand the community, its need and work for solving the problems. और साथ में ही CCA के कॉम्बो ने हमें बड़ा निखारा है। हम लोगों के अंदर competitive spirit, leadership, meticulousness, cooperation और team spirit जैसी सलाहियतें पैदा हुई और इसी वजह से ये हफ्ता हमारे लिए यादगार बन गया। But as in the end game, Robert Downey Jr. said, part of the journey is the end. आप आए हैं तो अब उजाला है बहुत, आप आए हैं तो अब उजाला है बहुत, कैसे जलती रहे ये शमा बुझा दी जाएगी। हर अच्छी चीज का अंत आता है, वैसे ही आज हमारे इस 7 दिनों के NSS प्लस CCA कैंप का आखिरी दिन है। सालिया, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये सिर्फ हमारा 7 दिन का कैंप था, ये हमारी महीनों की प्रैक्टिस, हफ्तों की तैयारी और छुट्टियों में भी की गई बहुत सारी मीटिंग्स का एक इम्तिहान था। और जैसे हर एक इम्तिहान का रिजल्ट आता है, रिपोर्ट कार्ड आती है, वैसे ही हमारे इस 7 दिनों के कैंप की रिपोर्ट को सुनाने के लिए मैं डॉक्टर आरिफ मोहम्मद सर को बुलाना चाहूंगी। इट इज आवर प्लेजर टू हैव सर डिस्कसिंग दिस रिपोर्ट विद अस एज ही इज द प्रोग्राम ऑफिसर एंड हैज डन अ वेरी वास्ट एक्सपीरियंस ऑफ सच टाइप ऑफ एक्टिविटीज। हमने सर के बारे में बहुत कुछ जाना था अपने फर्स्ट सेशन में ही, ओपनिंग सेरेमनी में। सो अब मैं सर को ये स्टेज हैंड ओवर करना चाहूंगी कि वो हमें रिपोर्ट सुनाए। थैंक यू सो मच। आप सबको पता है कि आज लास्ट डे है हमारा इस प्रोग्राम का, तो और ये वैलिडेटरी फंक्शन हमारा हो रहा है। इसमें बहुत ब्रीफली मैं कोशिश करूंगा कि जो 7 दिनों में जो एक्टिविटीज हम लोगों ने की उसको प्रेजेंट करने की बहुत ब्रीफली मैं कोशिश करूंगा। तो होपफुली माय स्क्रीन इज विजिबल एंड तो हम डे वन से शुरुआत करते हैं कि फर्स्ट डे हमने क्या किया। आप सबको पता है कि हमारा 10th मई को ये कैंप स्टार्ट हुआ था या वर्कशॉप कहें, ठीक है, जिसमें हमने एक इनॉग्रल फंक्शन किया था। उसमें एक लेक्चर ऑर्गेनाइज हुआ था, वो प्रोफेसर वी के त्रिपाठी सर ने, जो कि IIT में प्रोफेसर हैं, उन्होंने लिया, जिन्होंने बात की थी फ्रीडम फ्रॉम प्रेजुडिस एंड बैंजर, ठीक है, इस पर सर ने बात की थी। देन उसके बाद हमारी अपनी डॉक्टर सॉरी प्रोफेसर फरा फारूकी मैम ने बहुत ब्रीफली अपने जो ख्यालात थे इससे रिलेटेड वो उन्होंने प्रेजेंट किए थे। और उसी दिन वकार साहब जो NSS कोऑर्डिनेटर हैं जामिया के, उन्होंने जो एक्टिविटीज़ हैं उसके बारे में बात की कि क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं। और डॉक्टर आबिद जो डिपार्टमेंट साइकोलॉजी और NSS से जुड़े हुए हैं, उन्होंने भी जो जामिया के अंदर जो एक्टिविटीज़ होती हैं NSS से रिलेटेड बहुत ब्रीफली उन्होंने उसको प्रेजेंट करने की कोशिश की थी। तो ये हमारी डे वन की रिपोर्ट है। देन मूव करते हैं सेकेंड डे। जो अगर हम सेकेंड डे की बात करें तो उस दिन हमारा CCA एक्टिविटी ऑर्गेनाइज हुई थी। आप सबको पता है कि दो पार्ट में डिवाइडेड है, NSS और CCA दोनों को मर्ज करके ये पूरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हुआ है। तो सेकेंड डे की अगर हम बात करें तो इस दिन हमारा इंटर हाउस सोलो सॉन्ग कॉम्पिटिशन हुआ था, जो कि आज़ाद हाउस और नेहरू हाउस ने मिलकर ऑर्गेनाइज किया था। और उस दिन जो कंपटीशन था उसको जज करने के लिए हमने दो लोगों को इनवाइट किया था, एक कंचन भरद्वाज जो जामिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल में हैं, और प्रोफेसर आकांक्षा जुनेजा जो कि डेंटिस्ट्री जामिया डेंटिस्ट्री से हैं। और उस कंपटीशन में जो विनर्स थे उसकी लिस्ट या कहें वो आपको स्क्रीन पर विजिबल है कि हमने गज़ल और लोकगीत दो तरह से सोलो सॉन्ग कॉम्पिटिशन हुआ था, जिसमें गज़ल की अगर हम बात करें तो गज़ल में जो फर्स्ट पोजीशन जिन्होंने अक्वायर किया वो अजमल हाउस से अदनान थे। देन सेकंड पोजीशन की अगर हम बात करें तो वो टाई था उसमें, उसमें गांधी हाउस और नेहरू हाउस, तो गांधी हाउस से सफदर और नेहरू हाउस से रुखसार को सेकेंड पोजिशन मिली थी। देन अगर थर्ड पोजिशन की बात करें तो गज़ल में, इसमें भी टाई था, तो उसमें आज़ाद हाउस से हफीजुर और मुजीब हाउस से नईमुल हसन को थर्ड पोजीशन मिली थी। देन लोकगीत की अगर हम बात करें तो उसमें
फर्स्ट पोजीशन जाकिर हाउस की सना को मिली थी, देन सेकंड पोजीशन जो है वो अजमल हाउस के अभिराम एम को मिला था, देन थर्ड पोजीशन की अगर हम बात करें तो वो आज़ाद हाउस से एहसान मिर्ज़ा को थर्ड पोजीशन लोकगीत में मिली थी। तो ये सेकंड डे का जो प्रोग्राम था उसकी एक बहुत ब्रीफ रिपोर्ट है। देन हम मूव करते हैं थर्ड डे, जो हमारा थर्ड डे था उस दिन इंटर हाउस फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज हुआ था, जो कि गांधी हाउस और मुजीब हाउस ने मिलकर ऑर्गेनाइज किया था। इस इवेंट को जज करने के लिए जिन्हें हमने इनवाइट किया था वो डॉक्टर मिस्टर दानिश इकबाल जो एमसीआरसी में हैं उनको हमने इनवाइट किया था। दूसरे जो हमारे एमसीआरसी से ही रिटायर्ड डॉक्टर सैयद आरिफ नकवी साहब हैं उनको हमने इनवाइट किया था इस कॉम्पिटिशन को जज करने के लिए। और इसमें अगर हम देखें तो जो विनर्स थे उस दिन वो तीन कैटेगरीज में ये इवेंट ऑर्गेनाइज हुआ था, आप सबको पता है, जिसमें हमने जामिया के फाउंडर्स के ऊपर और जो फेमस पर्सनालिटीज हैं उन पे और स्टेट आउटफिट्स के ऊपर बात हुई थी। तो एक एक करके आप सबको स्क्रीन पे विजिबल है कि कौन सा हाउस को किस क्या पोजीशन मिली थी, फिर भी मैं एक बार आप सबके लिए रीड कर दे रहा हूँ। तो अगर हम देखें जो जामिया फाउंडर्स कैटेगरी में फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन में जो विनर थे वो जो फर्स्ट पोजिशन जिन्होंने अक्वायर की वो आज़ाद हाउस और गांधी हाउस को फर्स्ट पोजीशन मिली थी, यहाँ टाई था। देन सेकंड पोजीशन अजमल हाउस और थर्ड पोजीशन जामियास फाउंडर्स के बारे में उस कैटेगरी में जाकिर हाउस को। इसी तरह से जो फेमस पर्सनालिटीज़ के ऊपर जो फैंसी ड्रेस था कंपटीशन था उसमें फर्स्ट पोजीशन अंसारी हाउस, सेकंड पोजीशन अजमल हाउस और थर्ड पोजीशन मुजीब हाउस। देन जो स्टेट आउटफिट्स की अगर हम बात करें उसमें फर्स्ट पोजीशन अजमल हाउस, सेकंड पोजीशन अंसारी हाउस एंड थर्ड पोजीशन गांधी हाउस। तो ये डे थर्ड का जो है वो विनिंग परफॉर्मेंस जो है उसकी एक रिपोर्ट है। देन हम बात करते हैं फोर्थ डे। फोर्थ डे में एक लेक्चर ऑर्गेनाइज हुआ था जो कि एनएसएस का पार्ट था, लेक्चर जिस जो प्रोफेसर फोकान कमर सर ने लिया था और उनके बारे में आप सब लोगों ने उस दिन भी जाना था और इसमें मैंने ब्रीफली लिखा भी है कि वो सबसे बड़ी बात है कि वो दो जगह के वीसी रह चुके हैं और जो एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ है उसके जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं वो। इसके अलावा अभी वो जामिया में प्रोफेसर हैं और उन्होंने जो बात की थी वो कोपिंग विद पोस्ट कोविड एरा, इसके ऊपर उन्होंने बात की थी। अनफॉर्चुनेटली उस दिन मेरा लैपटॉप हैंग कर रहा था, इस वजह से मेरा भी प्रेजेंटेशन था योगा डेमोंस्ट्रेशन पर जो कि मैं नहीं कर पाया था, तो उसको मैंने सेकेंड फिफ्थ डे कम्प्लीट करने की कोशिश की थी। तो ये जो 13 मई का जो प्रोग्राम था उसमें एक ये लेक्चर ऑर्गेनाइज हुआ था। देन जो हमारा फिफ्थ डे का प्रोग्राम था जिसमें हमने इंटर हाउस पोस्टर मेकिंग कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया था जो कि अजमल हाउस और जाकिर हाउस ने मिलकर ऑर्गेनाइज किया था, और इस प्रोग्राम को इस इवेंट को जज करने के लिए जिन्हें हमने इन्वाइट किया था वो प्रोफेसर गजनफर जैदी सर जो कि फॉर्मर डीन है फाइन आर्ट्स फैकल्टी के, और जो अभी करंट डीन है इस वक्त प्रोफेसर मामून नोमानी उनको भी हमने इनवाइट किया था। तो ये दो हमारे पैनलिस्ट थे उस दिन प्रोग्राम को जज करने के लिए। और विनर्स की अगर हम बात करें तो उस दिन जो फर्स्ट पोजीशन मिली थी वो सॉरी ये गलत स्लाइड आ गई है, ये है ठीक है। तो जो विनर्स की अगर हम बात करें तो उसमें अच्छा ये कंपटीशन भी जो हमने ऑर्गेनाइज किया था इसमें दो थीम्स थी, जो पहली थीम थी वो मेरा घर मेरा स्कूल और जो सेकंड थीम थी वो स्कूल वापसी। तो ये करंट सिचुएशन को देखते हुए ये दो थीम्स सजेस्ट की गई थी, और इसमें जो फर्स्ट पोजीशन जिन्होंने अक्वायर किया वो आज़ाद हाउस मेरा घर मेरा स्कूल, और स्कूल वापसी में अगर हम बात करें तो फर्स्ट पोजीशन मुजीब हाउस को मिली थी। देन अगर हम सेकेंड पोजिशन की बात करें तो वो गांधी हाउस, और थर्ड सेकंड पोजीशन अगर हम स्कूल वापसी कैटेगरी में बात करें तो आज़ाद हाउस। इसी तरह से अगर हम थर्ड पोजीशन की बात करें जो मेरा घर मेरा स्कूल उसमें जाकिर हाउस को थर्ड पोजीशन मिली थी, और जो थर्ड पोजीशन अगर हम स्कूल वापसी की कैटेगरी में बात करें तो वो गांधी हाउस और नेहरू हाउस को। तो ये फिफ्थ डे की रिपोर्ट है। देन कल यानी लास्ट डे जो हमारा प्रोग्राम हुआ था वो इंटर हाउस पोएट्री रिसाइटेशन कॉम्पिटिशन हुआ था 3 लैंग्वेजेस में, आप सबको पता है कि हिंदी उर्दू और इंग्लिश
और इसमें जो हमारे जजेस थे उसमें से गुरजीत प्रोफेसर गुरजीत आज भी हमारे साथ हैं, और दो और जो जिनको हमने इनवाइट किया था उसमें प्रोफेसर कैकर शाह, वो डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी में प्रोफेसर हैं, और असमत जहां मैडम वो डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो ये हमारी तीन जो है जूरी मेंबर्स थे जिन्होंने प्रोग्राम को जज किया था। और उस दिन जो विनर्स थे तीनों लैंग्वेजेस में, अगर हम बात करें हिंदी की कैटेगरी में अगर हम बात करते हैं तो उसमें फर्स्ट पोजीशन अजमल हाउस को मिली, देन सेकंड पोजीशन आज़ाद हाउस, थर्ड पोजीशन जाकिर हाउस। इंग्लिश पोएट्री में अगर हम बात करें तो जो विनर हैं वो फर्स्ट पोजीशन के साथ मुजीब हाउस, देन सेकंड पोजीशन की अगर हम बात करें तो अजमल हाउस, थर्ड पोजीशन अंसारी हाउस। इसी तरह से उर्दू कैटेगरी में अगर हम बात करें तो इसमें फर्स्ट पोजीशन सैदैन हाउस, सेकंड पोजीशन अंसारी हाउस, और थर्ड पोजीशन गांधी और मुजीब के बीच में टाई था थर्ड पोजीशन के लिए। तो ये सिक्स्थ डे की रिपोर्ट है। ये कुछ ग्लिम्सेस हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा माजरत करूंगा कि जो पुरानी स्लाइड्स हैं उसमें मैंने, मतलब पिछली जो स्लाइड्स हैं उसमें मैंने ग्लिम्सेस यूज नहीं कर पाया क्योंकि मैं अपने लैपटॉप पे वर्क नहीं कर पा रहा हूँ, और कुछ जो था वो मेरे लैपटॉप में चीज़ें स्टोर थी। तो फिलहाल अभी जो कल और आज की जो है वो कुछ मैंने कोशिश की है। तो ये कुछ ग्लिम्सेस हैं जो कल जो प्रोग्राम हुआ था उसकी, जो अलग अलग लोगों ने जो पार्टिसिपेट किया और किस तरह से अपना प्रोग्राम किया। ये कुछ और जो है ये कल की प्रोग्राम की इमेजेस हैं। देन आज की अगर हम बात करें तो आज हमारा वैलिडेटरी सेशन हम लोग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, और इसमें हमने जो गेस्ट इनवाइट किए हैं उसमें प्रोफेसर जुबैर मिनाई सर, और साथ में अगर हम बात करें जिनको हमने इनवाइट किया था लेक्चर के लिए, रोल ऑफ सोशल सर्विस इन प्रेजेंट सिनेरियो, और उसको बहुत ही हम कहें बहुत ही ब्रीफली या बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव वे में अगर हम कहें कि प्रोफेसर गुरजीत मैडम ने कंक्लूड किया, जैसा कि अभी जो कंपेयर कर रहे थे उन्होंने भी बताया कि किस तरह से बहुत आसान लैंग्वेज में गुरजीत मैम ने उसको कंप्लीट भी कर दिया, तो वो उसके लिए भी हम लोग शुक्रगुजार हैं। कुछ हमारी हेड साहिबा भी इस प्रोग्राम में हैं, और हमारे NSS कोऑर्डिनेटर्स को भी हम लोगों ने इनवाइट किया था लेकिन वो कुछ बिजी होने की वजह से आज उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। तो ये एक ब्रीफ रिपोर्ट है आज की, और इसी के साथ मैं आप सबको थैंक यू बोलता हूँ, और होपफुली जो चीज़ें हम लोगों ने की उससे हम लोगों ने बहुत कुछ सीखा, और सबसे प्लस जो रहा या सबसे बड़ी चीज़ जो हमने सीखी आज वो ये सीखी कि किस तरह से इस सिचुएशन में हम लोग चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। मतलब होता है कि हम गिव अप ना करें और चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर सकें, एक्सक्यूजेस बनाने के अलावा हम चीज़ों को, मतलब होता है कि नहीं ऑनलाइन में हम किस तरह से चीज़ों को ऑर्गेनाइज करें, तो वो एक आर्ट हम लोगों ने आज सीख ली कि हम इस तरह से चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो उसके लिए थैंक यू, दिस इज थैंक यू सर। मुझे कोई दिक्कत नहीं, क्या है कुछ भी पी लो, एक कप चाय मत पियो, दिन में 20 कप चाय पी लो, ये भी मत पियो, दिन में 20 को ओके प्लीज। Next, we have Dr. Abid Hussain from Psychology Department. In educational qualifications, Dr. Abid Hussain has done BA Pass course, MA Applied Psychology along with postgraduate diploma and PhD, all from Jamia Millia Islamia. And now you are on the post of Assistant Professor since 7th November 2016 in Jamia Millia Islamia. We all have been heard about Dr. Abid Hussain Zaidi in our inauguration function. As you all are aware, a dynamical and active officer of NSS program in Jamia Millia Islamia. वैसे तो बताने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन समय की पाबंदी का ध्यान रखते हुए और आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं अब डॉक्टर आबिद हुसैन सर को दावत देना चाहूंगी कि वो आए और अपने ख्याल पेश करें। थिंक आपने सालिहा सुना नहीं, आरिफ सर ने कहा था कि दोनों ऑफिसर्स आज मौजूद नहीं हैं यहाँ पर, तो
तो हमारी हेड मैम हैं, प्लीज आप उनको बुला लीजिए। ओके मैम। ओके, तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आज के इस प्रोग्राम के खात्मे की जानिब बढ़ने से पहले ये बहुत जरूरी है कि इस ये बहुत जरूरी है कि हम उस हस्ती को दावत दें जो इस पूरे कैंप की रूह रवां है और जिनकी मदद और सरपरस्ती के बगैर ये कैंप मुमकिन ही ना था। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही समझा। मेरी मुराद है सदर शोभा, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, प्रोफेसर नाहिद जहूर मैम से। मैम का तारुफ इस पूरे कैंप के दरमियान इतनी बार कराया जा चुका है कि अब मुझे उनके बारे में ढूंढते हुए वक्त लग रहा है। लेकिन मैम का एक तारुफ जो हमेशा हम सब के लिए बायस फख्र इफ्तिखार रहा है वो ये है कि मैम हमारी सदर शोभा होते हुए भी हमारी एक बहुत सी मुशफिक सरपरस्त हैं और इनकी शख्सियत का ये पहलू हमें हमेशा उनसे मिलने, बात करने और सुनने के लिए उकसाता रहता है। तो अब मैम की शान में एक शेर को पढ़ते हुए मैं उनका इस्तकबाल करना चाहूंगी। नहीं तेरा नशीमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशीमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। थैंक यू बच्चों, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में प्रोफेसर जुबैर मिनाई साहब लीव कर चुके हैं, ज्वाइन कर रहा था तो, लेकिन जो उनका टॉपिक था वो बहुत जबरदस्त था, बहुत अच्छा था कि सोशल सर्विसेज इन रोल ऑफ सोशल सर्विसेज इन प्रेजेंट सिनेरियो। तो थोड़ा सा मुझे बहुत सारी चीजें उन्होंने बताई और बहुत अच्छा लगा कि जो सोशल सर्विसेज बेसिकली किसी भी जमाने में आप कभी भी सोच लीजिए, क्योंकि जो सोशल सर्विसेज हैं वो हर मजहब का एक बेस है, तो आप अपनी पर्सनालिटी को सोशल सर्विसेज से अलग तो कर ही नहीं सकते। और जो एक्सक्यूजेज अगर आ जाते हैं कि सोशल सर्विस यूँ नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर सकते, तो ये एक्सक्यूजेज हैं। तो सोशल सर्विस हर इंडिविजुअल की लाइफ से जुड़ा हुआ है, और अगर थोड़ा सा और गौर करें आप तो ये जिस यूनिवर्सिटी में आप बैठे हुए हैं, जामिया मिल्लिया इस्लामिया में, इसकी अगर आप हिस्ट्री को देख लें तो ये सोशल सर्विसेज का नतीजा है ना। बहुत पुराना अगर आप देखेंगे, इसमें प्रोफेसर जुबैर मिनाई साहब, डॉक्टर रूही फातिमा, मैं खुद, हम सब ऐसे लोग हैं जो हमारे ये जामिया के जो 100 साल हैं इसमें 50-50 साल हमारे भी हैं, तो हमने इसको बहुत अच्छे से जिया है। और ये एक बरादरी की तरह था, और जो इसने अपने आप को एक परवान चढ़ाया है, जो ये आगे बढ़ा है, वो हमने अपनी आंखों से देखा है, कुछ हद तक हमने देखा है, बहुत शुरू का नहीं देखा था, लेकिन ये आखिर के जो अभी चल रहे हैं ये 50 साल तो हमने भी देखे हैं इसमें कि किस तरह से जामिया सोशल सर्विसेज के आगे के सहारे से ही वो आगे बढ़ा हुआ है। एक जामिया में बहुत डिफरेंट लोग, बहुत डिफरेंट कल्चर के लोग, डिफरेंट रिलीजन के लोग, जो हर तरीके से डिफरेंट थे, लेकिन जामिया बरादरी में आने के बाद वो एक से हो गए। और आप लोगों को इस बात का थोड़ी हैरानी होगी कि जो कल्चर था पूरे जामिया का, वो फैमिलीज का कल्चर भी एक ही था। और वो क्यों था, ये जब आप गौर करेंगे तो आपको अंदाजा होगा, वो इसलिए था कि एक दूसरे से हर वक्त मिलना, एक दूसरे को हर वक्त अवेयर करना, जितनी भी प्रेजेंट की प्रॉब्लम्स होती थी उनको उनको हर एंगल से चेक करना, ऑब्जर्व करना, जज करना, उसको सॉर्ट आउट करना। किसी एक की प्रॉब्लम एक की नहीं हुआ करती थी, पूरी जामिया बरादरी की हुआ करती थी। तो जो सोशल सर्विसेज हैं उनको आज के सिनेरियो में देखें, चाहे कल के सिनेरियो में देखें या आने वाले जमाने के सिनेरियो में देखें, सोशल सर्विसेज हमारी पर्सनैलिटी का एक हिस्सा होना चाहिए। और अगर आप इसको, ये जुबैर मिनाई साहब ने बहुत अच्छी बात बताई कि जो टीचर एजुकेटर हैं, जो हम लोग सब हैं, खास तौर से टीचर इसके अंदर क्या रोल प्ले कर सकता है,
टीचर अपने आप में ही एक इंस्टीट्यूशन होता है। अगर उसने, जैसे अभी जुबैर मिनाई साहब ने बताया कि आप पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिए, सोशल प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कीजिए, उसको हर एंगल से ऑब्जर्व कीजिए। एक आपका ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो आंखों से नजर आ रहा है आपको सिर्फ वही आपका एंगल है, उसके डिफरेंट एंगल्स को भी आप आइडेंटिफाई कीजिए, पर्सपेक्टिव में रख कर देखिए क्या है, उसकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कीजिए, कैसे कैसे आप कर सकते हैं, कौन कौन से एंगल से आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं और सॉल्व कीजिए। तो टीचर तो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है, एक एक टीचर एक एक इंस्टीट्यूशन है कि जो अगर सोशल सर्विसेज करे तो कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाए। लेकिन यही है कि उसके लिए बहुत डेडिकेशन की ज़रूरत है, अवेयरनेस की ज़रूरत है, जो कि मुझे लगता है कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया में आने से सब एक हो जाते हैं। तमाम लोग जितने भी हमारे जामिया मिल्लिया इस्लामिया के टीचर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो इस पॉइंट को समझेंगे। और जो नहीं समझते हैं, आप लोग देख रहे हैं कि खास तौर से हमारे डिपार्टमेंट का, जो हमारे डिपार्टमेंट का करिकुलम है, उसको कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि उसको हर स्टूडेंट हर टीचर समझ लेता है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, समझ के ही जाता है वो, और अपने अपनी अपने कैरेक्टर में, अपने एटीट्यूड में उस चीज को इनकल्केट कर लेता है। और ये मैं समझती हूँ कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया का एक बहुत बड़ा कैरेक्टर है, जो हम आप लोग जब यहाँ से चले जाएंगे, नो डाउट थोड़ा सा तमाम बच्चों ने, तमाम एडवाइजर्स ने, और खास तौर से हमारे कोऑर्डिनेटर ने, डॉक्टर तबस्सुम नकी, डॉक्टर रूही फातिमा, डॉक्टर आरिफ मोहम्मद, डॉक्टर रईसा, आप चारों ने बहुत मेहनत की है, जितना आपने ये कैंप को ऑर्गेनाइज किया, एक सिस्टमैटिक वे में उसको चलाया, तमाम एडवाइजर्स ने अपने बच्चों के साथ मिलकर बहुत अच्छे से फंक्शंस को ऑर्गेनाइज किया, अच्छे थीम थे, अच्छा स्टैंडर्ड था आपकी कविताओं का भी, अच्छा स्टैंडर्ड था आपकी, जो आप लोगों ने टॉपिक को सिलेक्ट किया, जितने भी बहुत अच्छा, मुझे, मैं एक दो उसमें नहीं आ पाई क्योंकि मेरी जरूरत जो है दो जगह एक वक्त पड़ गई, तो मैं एक ही जगह हो सकती थी, तो इस वजह से मैं, मुझे जाना पड़ गया, एक दो दिन मैं आपके नहीं आ सकी, लेकिन मैं उसको देख लिया करती थी कि आप लोगों ने इसको कैसे किया है। तो जो जो एंथुजियाज्म आपके अंदर मैंने देखा, जो क्रिएटिविटी देखी, मुझे लग रहा था कि ऑनलाइन में ये सारी चीजें कैसे पॉसिबल होंगी, लास्ट ईयर भी यही हो रहा था, इस साल भी यही हो रहा था, लेकिन हम जितना अपने बच्चों को चाह रहे हैं, कुछ परसेंट, इतना 100% नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन 80-90% हम अपने बच्चों को फिर भी कर पा रहे हैं। लेकिन अगर दूसरे एस्पेक्ट में देखें तो हम एक नई टेक्नोलॉजी भी सिखा रहे हैं, जिसको हम अगर ओवरऑल देखें तो 100% हो जाता है। तो अभी भी हम, ऐसा नहीं है कि कहीं कुछ कमी आ रही है, हम टोटली अपने बच्चों को भी सिखा पा रहे हैं और इक्वली हमारे एडवाइजर्स, हमारे कोऑर्डिनेटर्स, हमारे तमाम कलीग्स उसको इंजॉय भी कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, और जो एक्सपेक्टेशन हमारे करिकुलम को हम सब से है, हम उसको पूरी तरह से कर पा रहे हैं। इसके लिए मैं कोऑर्डिनेटर्स को, एडवाइजर्स को बहुत मुबारकबाद दूंगी और अपने तमाम बच्चों को भी बहुत मुबारकबाद दूंगी कि उन लोगों ने इतने खुश होकर इतने अच्छे से, बहुत सारी जगह पर आप लोगों को रिसोर्सेस की कमी, यही होता है भाई, इंडियन कंडीशंस में तो आपको सारी फैसिलिटीज मिल नहीं पाती हैं, बहुत सारे इफ एंड बट्स लगे खड़े होते हैं, लेकिन हमें काम करना है तो काम हमने किया, उन इफ एंड बट्स के साथ भी सारा काम किया गया, एक दूसरे के साथ में मिलके काम किया, कहीं कुछ किसी की समझ में आ रहा है, कहीं कुछ किसी की समझ में आ रहा है। अगर आप लोग ये ऑनलाइन ना होकर ऑफलाइन भी देखते तो थोड़ी सी टुगेदरनेस की जो जो स्पिरिट है वो और थोड़ी बढ़ती, क्योंकि हो सकता है जो जो थोड़े से आगे आके काम करने वाले लोग हैं इस वक्त ऑनलाइन में, वही जुड़ पाए हों, जो थोड़ा सा शाई नेचर्ड बच्चे होते हैं, जो कि टैलेंटेड जरूर होते हैं किसी ना किसी एस्पेक्ट में, तो उनको थोड़ा सा मौका कम मिला हो, लेकिन ये कि सब बच्चों को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिला है। इस कैंप का मकसद हमारा ये कॉम्पिटिशन्स बिल्कुल नहीं था कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड आए, हमारा इस कैंप का मकसद ये था, करिकुलम का पार्ट है, इस वजह से इस कैंप का ये टोटल मकसद था कि जब आप एज ए टीचर स्कूलों में एंटर करें तो वहां पर आपको
खाली आप टीचर ही नहीं होंगे, आपको सिर्फ क्लासरूम में जाके पढ़ाना नहीं होगा, बल्कि आपको डिफरेंट तरह के काम और भी करने होंगे। जैसे कोई फंक्शन ऑर्गेनाइज करना है तो हाउ टू ऑर्गेनाइज द फंक्शन, किन किन स्टेप्स का हमें ख्याल रखना है, प्लानिंग हमें ऑन पेपर कैसे करनी है, और एग्जीक्यूशन के टाइम हमें किन बातों का ख्याल रखना है, इवैल्यूएशन के टाइम हमें किन बातों का ख्याल रखना है। तो जब हम एक काम को प्रोसेस से गुजर जाते हैं तो वो हमारे माइंड में सेटल हो जाता है। अब हम जब आप स्कूलों में एज ए टीचर इन कामों को करेंगे, एक काम यहाँ छूट गया है पिकनिक का, क्योंकि स्कूलों में पिकनिक भी जाती है, हमारे यहाँ भी जाती थी, लेकिन क्या किया जाए, इस वक्त नहीं जा सकते हैं, तो उसमें भी आपको पता चलता है कि हाउ टू ऑर्गेनाइज द पिकनिक। तो किस तरह से फंक्शंस को ऑर्गेनाइज करना चाहिए, किस तरह से पिकनिक को ऑर्गेनाइज करना चाहिए, किस तरह से आप यहाँ, तो क्योंकि ये सीसीए और एनएसएस था, ये ऑर्गेनाइज करने का था, लेकिन आप अपने पूरे करिकुलम को देखेंगे तो आपने अचीवमेंट टेस्ट फाइल भी बनाई होगी, आपने क्वेश्चन पेपर भी बनाए होंगे। तो ये सारी चीजें एक टीचर को आनी चाहिए, और इसीलिए हम ये तमाम चीजें आपको प्रैक्टिकली भी सिखाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ आपने एक दफा फंक्शन को ऑर्गेनाइज कर लिया तो आपको बहुत सारी स्किल्स आपकी डेवलप हो गई हैं, उजागर हो गई हैं, आप उन चीजों से अवेयर हो गए हैं। अब उनको मांझना आपकी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपकी विल है कि आप उसको वहां तक आपने देख लिया, अब उसके आगे आप अपने आप से उस सफर को पूरा करेंगे। तो ये पूरा जो कैंप था आपका, अभी आपका कैंप खत्म नहीं हुआ है, अभी तो आपका कल वॉल मैगजीन कॉम्पिटिशन भी है, तो वॉल मैगजीन कॉम्पिटिशन में भी बच्चे बहुत जुड़े हुए होंगे। कल के लिए मेरी आप सब लोगों को बहुत बेस्ट विशेस हैं कि कल भी आप लोग इतने ही एंथुजियाज्म से उसके अंदर पार्टिसिपेट करें, और ये तमाम जर्नी आपकी जो पूरे वीक की जर्नी थी ये बहुत अच्छी थी, बहुत मजा भी आया। कहीं कहीं मैंने थोड़ा सा वो मुझसे छूट गया, मैं अवेलेबल नहीं हो पाई, लेकिन ये कि सब कुछ टोटल मिला के एक बहुत अच्छा आपका ये सफर रहा। इसके लिए मैं दोबारा से कोऑर्डिनेटर्स की, एडवाइजर्स की, और अपने बहुत प्यारे बच्चों की बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने पूरे दिल के साथ में और इसमें पार्टिसिपेट किया और इंजॉय किया, और बहुत कुछ जो सीखना चाहते थे वो सीखा। इसी के साथ कल के लिए आप लोगों को मेरी बेस्ट विशेस हैं, और कल फिर मिलते हैं। ओके, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू मैम फॉर योर इनलाइटनिंग स्पीच। यकीनन हम अपने अंदर के निखार को समझ सकते हैं। ऑनलाइन के जरिए हम काफी दूर थे, लेकिन कलकत्ता, बांग्लादेश, आसाम, जहाँ जहाँ लोग डिफरेंट लोग बैठे हुए हैं, वो ऑनलाइन के जरिए भी जुड़कर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और इवन हमारे एनएसएस प्रोग्राम को जीत भी रहे हैं। और हम आईसीटी के जरिए डिफरेंट इन सब चीज़ों को अपने अंदर अपने सीख सक रहे हैं। मैं आपको बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हमें ये प्लेटफॉर्म, ये स्टेज देने के लिए। अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए, तुझसे ही मैं हूँ और मुझसे तेरे नाम की शान, तुझसे ही मैं हूँ और मुझसे तेरे नाम की शान, शागिर्दों की बुलंद आवाज ही रही है जामिया की पहचान। Jamia is renowned for its democratic values and has always valued its students' opinions. यही रीजन है कि Jamia के स्टूडेंट ना केवल देश परंतु दुनिया के हर कोने कोने में Jamia के नाम का डंका बजाया है, चाहे पॉलिटिकल लीडर हो या मीडिया पर्सन, ब्यूरोक्रेट या बॉलीवुड पर्सनैलिटी। Jamia has its students in every sphere. Someone has rightly said, and I have tried to improvise it, that if you want to know about a car, ask the driver. If you want to know about crops, ask a farmer. If you want to know about assignments, ask a B.Ed. student. Jokes apart, what I am trying to convey here is, one who experiences it can express it better. Bilkul Taru. और एक स्टूडेंट से बेहतर Jamia की तारीफ और तौसीफ कौन ही कर सकता है। आज हम सबके भावनाओं को शब्द देने के लिए मैं मंच पर शाजान फ्रॉम बीएड के फर्स्ट ईयर के तालिब इल्म को इनवाइट करना चाहूंगी कि वो आए और हम सब की तरफ से दो लाइन बोले।
बड़े अदब व एहतराम से, बड़े अदब व एहतराम से मैं ये काम करता हूँ। मेरा उसूल है कि पहले सलाम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जामिया की तारीफ करना, ये सच है कि जामिया की तारीफ करना कोई आसान काम नहीं है, बल्कि एक नामुमकिन सा लगता है। फिर भी जामिया की तारीफ में मेरी एक छोटी सी कोशिश, जो जामिया की मोहब्बत को लेकर, जामिया और इस टाइटल के साथ कि मोहब्बत है जामिया, और जामिया की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ कि जामिया तेरा हंसना मुझे अच्छा लगता है। जामिया तेरा हंसना मुझे अच्छा लगता है। जामिया तेरा चमकना मुझे अच्छा लगता है, और तेरे बागीचे की ये खुशबू, जामिया तेरा महकना मुझे अच्छा लगता है। और क्या क्या बताऊं कि क्या क्या अच्छा लगता है, क्या क्या बताऊं कि क्या क्या अच्छा लगता है। जामिया बिन पखों के तेरा उड़ना मुझे अच्छा लगता है, और क्या बताऊं कि तुझसे कितनी मोहब्बत है, क्या बताऊं कि तुझसे कितनी मोहब्बत है। जामिया तू आबाद रहे, तेरे लिए दुआ करना मुझे अच्छा लगता है। और तू इतनी खूबसूरत है, तू इतनी खूबसूरत है, जामिया तेरी नज़र उतारना मुझे अच्छा लगता है, और तू एक सितारा है।